think we are recording now. Yeah, we are. Okay, welcome. Today is 8th of March. Okay, so the first performance metric that we have to determine carefully and understand is the confusion metrics. We have a chat. The voice is cutting off. Ab sahi hai? Is it okay now? How about now? Is it fine now? Yes, sir. It is fine now. I think I don't. Okay. Yeah. Okay, so ab humne, we have laid a good foundation regarding supervised learning, and we know what supervised learning, right? So uske andar jo hai wo, you need to understand that we have this always we have a data set in this course. We're talking about a structured data set, so one of the columns is called the label, which can either be a string or a number. If it is a string, it's a classification problem. If it is a number, it is a regression problem. Typically, we always go for two classes rather than three or four, because most algorithms work well when we have two classes. In three classes, the performance starts to degrade. So these are called the predictors. Yeah. And these are also called the independent variables. Independent variables, okay. And this is the label, and this is also called the dependent variable, because the assumption is that this label is dependent on the predictors. And the task of machine learning is to primarily find this relationship f of p, where p is the set of predictors. So l label equals to f of p. So we have to find this function p, or ye function p. Ab aapko, obviously there are many algorithms which can help you map this function. Or last class mein we saw ke every function can have many hypotheses. If I select like random forest, so random forest can fit this mathematical mapping using many ways. So it will select one of the best ways based on the parametric settings of the algorithm. Ji? So I hope that this is clear. So in this case, what is a confusion matrix? So the point is that I have to evaluate the, let me just write that down. So I have to evaluate the performance of the classifier. Abhi hum classification ki baat kar rahe hain, theek hai? Using metrics. So how good is the performance? Jaise humne pack learning mein padha tha. So we have to determine ke uski performance jo hai na wo kaisi hai. To uske liye the first thing, one of the most important things for a classification task is the confusion matrix. ठीक है तो confusion matrix में what happens is that we have a matrix obviously. So ऊपर के column wise हम जो आपका actual data होता है ना actual. So actual is here column wise. In this direction. So if agar hum do classes ki baat kar rahe hain, to we also call them the positive class and the negative class. For example, fraud detection ka agar model learn kar rahe hain, to positive class ye hai ki fraud mein yes hai, aur negative class ye hai ki fraud no hai. Sahi hai? Aur agar aap ye predict kar rahe hain ki customer ko loan dena chahiye ki nahi dena chahiye, to पॉजिटिव क्लास क्या है कि इसको लोन देना चाहिए, विच इज यस,
और नेगेटिव क्लास क्या है कि उसको नोन नहीं देना चाहिए, विच इज नो. और आप इन क्लासेस के लिए वन और जीरो भी इस्तेमाल कर सकते हैं या वन और माइनस वन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है. अच्छा, यहाँ पर रो वाइज जो है ना वो प्रिडिक्शन होती है, ठीक है, कि जो मॉडल आपको प्रिडिक्ट करके देगा वो, उसमें जाहिर सी बात है मॉडल कुछ चीजें पॉजिटिव प्रिडिक्ट करेगा, कुछ चीजें नेगेटिव प्रिडिक्ट करेगा. और एक चीज आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है, वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे. गिवन बाइनरी क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम, the ML algo or the ML model is supposed to learn to predict both classes with good performance. मतलब आइडिया ये है बेसिकली कि अगर मैं इसको थोड़ा सा रेज कर दूं, आइडिया ये है कि मतलब आप लोगों को इसमें पता ही होगा, मतलब ये तो बिल्कुल बच्चों वाली बात है मैं बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ. लेट्स से कि मेरे पास ये चार पांच रोज हैं इसके अंदर, तो कुछ के तीन, दो के लेबल्स वाई हैं और तीन के लेबल्स नो हैं. अब इसकी डिस्ट्रीब्यूशन डेटा की यहाँ, लेट्स दिस द डिस्ट्रीब्यूशन फॉर द नो एंड दिस इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द प्रेडिक्टर्स फॉर द यस, ठीक है. तो अगर इफ आई यूज द एमएल एल्गोरिथम, तो एमएल एल्गोरिथम इज सपोज्ड टू लर्न अ मैपिंग फ्रॉम हेयर टू हेयर एंड अनदर मैपिंग फ्रॉम हेयर टू हेयर, क्योंकि उसको दोनों क्लासों को सीखना है. अगर आप छोटे से बच्चे को ये सिखा दो कि गर्म क्या है, तो वो ये भी सीखेगा कि ठंडा क्या होता है, ठीक है. ये तो नहीं हो सकता कि वो सिर्फ एक चीज सीखे और बाकी दूसरी चीज ना सीखे. तो जहां पे एमएल एल्गोरिथम ये लर्न कर रहा है कि वाई क्या है, तो जो चीज वाई नहीं है वो फिर नो है, तो उसको दोनों की मैपिंग उसने सीखनी है. तो देयरफॉर जो मशीन लर्निंग का एल्गोरिथम होता है, उसकी परफॉर्मेंस हम दोनों क्लासेस की मेजर करते हैं कि दोनों क्लासेस को उसने कितना अच्छी तरह सीखा है टू प्रेडिक्ट, राइट. कि आई वांट द मशीन लर्निंग एल्गोरिथम टू बी एबल टू प्रेडिक्ट के ठंडा क्या होता है एंड ऑल्सो टू बी एबल टू प्रेडिक्ट के गर्म क्या होता है. गर्म हम या यस को ले सकते हैं, क्योंकि आमतौर पे जो गर्म चीज है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और दैट इज माय यस क्लास. मसलन के आप ये कह लें कि फ्रॉड, फ्रॉड का होना, लोन का प्रिडिक्ट करना, कस्टमर का चर्न आउट कर जाना, अगले क्वार्टर में मेरा लॉस होना या ना होना, तो ये सारी चीजें आपका यस yes हैं, ठीक है. और नो no क्या है, दे आर कोल्ड थिंग्स. तो नो, बाज़ुकात मुझे नो से इतना फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अक्सर प्रॉब्लम्स में वी आर ओनली कंसर्न्ड विद वन ऑफ दीज क्लासेस. फॉर एग्जांपल क्रेडिट कार्ड फ्रॉड में अगर मेरा मॉडल मुझे प्रिडिक्ट करके देता है कि यार ये क्रेडिट कार्ड फ्रॉड नहीं है, तो वो मेरे लिए कोई इतनी कोई बड़ी चीज नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी ट्रांजेक्शन जो है वो नॉन फ्रॉडुलेंट ही होती है. तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि एल्गोरिथम ने ये सीख लिया है कि नॉन फ्रॉड क्या होता है, बल्कि बड़ी बात ये होगी कि जब भी फ्रॉड हो, चाहे वो 25 दिन में एक फ्रॉड हो, तो 25 दिन में फ्रॉड हुआ तो 25वें दिन वो फ्रॉड हुआ तो वो मुझे बता दे भाई ये फ्रॉड हो रहा है, चाहे वो बाकी 24 दिन प्रिडिक्ट कर रहा हो कि फ्रॉड नहीं हो रहा, फ्रॉड नहीं हो रहा, फ्रॉड नहीं हो रहा, फ्रॉड नहीं हो रहा. तो मैं चाह रहा हूँ कि दोनों क्लासेस को वो अच्छी तरह सीखे, ये मशीन लर्निंग मॉडल की रिक्वायरमेंट है. देयरफॉर जब हम कंफ्यूजन मैट्रिक्स बनाते हैं, तो हम मशीन लर्निंग मॉडल की परफॉर्मेंस को दोनों क्लासेस के ऊपर मेजर करते हैं कि दोनों क्लासेस को उसने कितना अच्छा सीखा है, राइट. अगर फार्मेसी वाले हैं, तो फार्मेसी वाले प्रोबेबली नो क्लास में ज्यादा इंटरेस्टेड होंगे कि लेट्स से कि ड्रग का आफ्टर इफेक्ट नहीं होगा, सही है. तो वो उसकी उसकी मेजरमेंट में ज्यादा इंटरेस्टेड होंगे वो, कि भाई इस सिचुएशन में भी नहीं होगा, इस सिचुएशन में भी नहीं होगा, इस सिचुएशन में भी नहीं होगा. तो इट डिपेंड्स ऑन द प्रॉब्लम एट हैंड के उनके लिए पॉजिटिव क्लास ज्यादा जरूरी है या नेगेटिव क्लास ज्यादा जरूरी है. पॉजिटिव इज समथिंग विच यू वॉन्ट टू हैपन और लर्न एंड नेगेटिव समथिंग जो उसका इनवर्स होता है. एवरी प्रॉब्लम कैन बी मैप टू दिस बाइनरी क्लासिफिकेशन सिनेरियो. सो कंफ्यूजन मैट्रिक्स जो है ना वो बेसिकली करता यही है कि यू नो आई टोल्ड यू कि दिस इज द पॉजिटिव एंड नेगेटिव जो डेटा है. तो इसमें हाँ मैं ये बता दूं आपको, इसमें सिनेरियो ये होगा कि
The scenario is going to happen something is tarah hoga ke, let me write this down. So you are given the training data, right, for 3 years at least, jaisa maine aapko bataya tha. Theek hai, at least kar deta hu agar mumkin ho. You break it up into three parts. So training, validation and testing. For the moment, suppose that validation and testing are same. Hey, so mujhe mere paas hai training. आमतौर पे इट इज 70-80% ऑफ द टोटल डेटा एंड टेस्टिंग विच इज आमतौर पे ऑब्वियसली 20-30% ऑफ द डेटा. सही है. यू ट्रेन ऑन ट्रेनिंग डेटा. और ये तो खैर मैंने लिख दिया, लेकिन ये एक बहुत मुसीबत का काम है, तो इसको भी हम तफसील देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता कि उसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं. सही है. उसके अंदर आपके पास होता है फीचर सिलेक्शन होती है और क्या होता है इसके अंदर, पैरामीटर सिलेक्शन होती है, पैरामीटर वैल्यूज की सिलेक्शन होती है. ठीक है, ये दो मेन काम होते हैं जो कि आपको करने पड़ सकते हैं. उसके अलावा भी कुछ होता होगा, अभी मुझे जहन में नहीं आ रहा. ठीक है, यू ट्रेन ऑन ट्रेनिंग डेटा. अब आप कहते हैं जी and measure the training performance. अब इसका मतलब यह है कि ट्रेनिंग डेटा पे आपने ट्रेन किया और उसी डेटा पे आपने एक तरह से उसको परफॉर्मेंस मेजर कर ली, तो दैट इज नॉट अ ट्रू इंडिकेशन ऑफ कि मॉडल ने कितना अच्छा लर्न किया, क्योंकि मशीन लर्निंग इज ऑल अबाउट लर्निंग ऑन अनसीन डेटा. तो अनसीन डेटा कौन सा है, जो कि ये टेस्टिंग के अंदर पड़ा हुआ है इस वक्त. वैलिडेशन को तो खैर अभी मैं नहीं छेड़ रहा हूँ. अनसीन डेटा कौन सा है, जो आपका टेस्टिंग के अंदर पड़ा हुआ है. ठीक है, तो बेसिकली मैं टेस्टिंग डेटा के ऊपर परफॉर्मेंस देखना चाहता हूं. जिस चीज पे ट्रेन किया है उसी चीज पे टेस्ट करने का फायदा नहीं है. जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी को गाड़ी सिखा रहे हैं, तो आपने उसको गाड़ी लेके दी, लेट्स से ऑल्टो 2012. ऑल्टो 2012 पे आपने उसको गाड़ी चलाना सिखाई. अब आप उसने आपके साथ जैसे कि 10-15 ट्रिप्स किए और उसने गाड़ी चलाना सीख ली. अब आप कहते हैं भाई तुम्हारा कल टेस्ट होगा और उस टेस्ट की बेस पे तुम्हें लाइसेंस मिलेगा. अब टेस्ट के लिए आप कौन सी गाड़ी लेके आ रहे हैं, ऑल्टो 2012. अब वो तो कहेगा यार ये तो बच्चों वाली वही गाड़ी है. ठीक है, ये भी नहीं कि दूसरी ऑल्टो है, वही ऑल्टो है, वही कलर है, वो सब कुछ वही है. तो वो तो कहेगा यार ये तो बच्चों वाली कहानी है, और वो आराम से टेस्ट पास कर लेगा. तो ट्रेनिंग डेटा पे हम टेस्टिंग नहीं कर सकते, ये रीजन है उसको स्प्लिट करने के. टेस्टिंग के लिए हमेशा आपको दूसरी गाड़ी उसको देनी पड़ेगी, एग्जाम का एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा. सो यू ट्रेन ऑन द ट्रेनिंग डेटा एंड मेजर द ट्रेनिंग परफॉर्मेंस. ट्रेनिंग परफॉर्मेंस एक्चुअली ये चीज ज्यादा न्यूरल नेटवर्क में जरा ज्यादा बैठती है आगे ना. न्यूरल नेटवर्क की ट्रेनिंग परफॉर्मेंस हमारे लिए मॉनिटर करना जरूरी है. रिग्रेशन के अंदर ट्रेनिंग परफॉर्मेंस हमारा मेजर करना जरूरी है कि कितना अच्छा न्यूरल नेटवर्क लर्न कर रहा है. तो इसके अंदर हम ये देखते हैं कि उसका जो एरर है, एरर फंक्शन जो मैंने आपको बताया था, एरर फंक्शन किस तरह से कम होता चला जा रहा है न्यूरल नेटवर्क में, रिग्रेशन में आरएमएसई किस तरह से कम होता चला जा रहा है. उस केस में हमें ट्रेनिंग परफॉर्मेंस से सरोकार होती है. लेकिन हर एल्गोरिथम के लिए ट्रेनिंग परफॉर्मेंस देखना मेरा ख्याल में तो इतना ज़रूरी नहीं है. टेस्टिंग पे जो है ना वो ज़्यादा हमारा फोकस होता है. हाँ, ये होता है कि ये मैं आपको बता सकता हूँ कि ट्रेनिंग परफॉर्मेंस कैन बी इम्प्रूव्ड थ्रू पैरामीटर ट्यूनिंग, राइट. तो जब आप जो भी एल्गोरिथम आपके पास होगा उसके पैरामीटर्स होंगे सब एल्गोरिथम के, तो आइडियल पैरामीटर्स कौन से हैं वो आपको ट्रेनिंग फेज में पता चल सकता है कि किन पैरामीटर्स की वैल्यूज के ऊपर मेरी ट्रेनिंग की परफॉर्मेंस अच्छी आ रही है. ऑल्दो दिस डज नॉट मेक टू मच लॉजिक सेंस, बट लॉजिकल सेंस, लेकिन फिर भी हम इसको एक तरह से वो एक ले सकते हैं
कि शुरू में हम थोड़ा सा पैरामीटर ट्यूनिंग ट्रेनिंग डेटा की परफॉर्मेंस पे भी कर लें, लेकिन पैरामीटर ट्यूनिंग आप टेस्टिंग की बेस पर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों काम आप कर सकते हैं बेसिकली, क्योंकि ट्रेनिंग डेटा में परफॉर्मेंस देखना एक बहुत ज़्यादा तुक की बात नहीं होती, और हर एल्गोरिथम में देखी भी नहीं जाती। जैसे KNN वगैरह है तो उसमें मेरा नहीं ख्याल कि उसमें इतना देखना जरूरी है, टेस्ट पे आप देख लें वो ज़्यादा बेहतर है। बहरहाल ये है कि आप पैरामीटर ट्यूनिंग के लिए आप ट्रेनिंग परफॉर्मेंस को देख सकते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि यार आप सिर्फ ये देखेंगे ना कि भाई कितना अच्छा सीख गया है, तो उसको भी मेजर करने के लिए ट्रेनिंग परफॉर्मेंस आपको देखनी चाहिए, और देखते हैं सब डेटा साइंटिस्ट देखते हैं। डेट पे क्या कहा जा रहा है जनाब? व्हाट अबाउट एक्यूरेसी, व्हाट अबाउट एक्यूरेसी प्रिसीजन रिकॉल? हाँ क्या, व्हाट अबाउट दैट? थोड़ा सा सबर कर लें यार, अभी अब मैं बता रहा हूँ, अभी थोड़ा सा वेट कर लें, ठीक है। जब आपको मालूम है तो फिर सवाल पूछने की जरूरत क्या है? मुझे तो लगता है आपको पहले से ही पता है, तो फिर सवाल पूछने की जरूरत क्या, आप लेक्चर सुनते जाए। अभी मैं बताता हूँ, अभी मैं कन्फ्यूजन मैट्रिक्स आएगा ना सब बता दूंगा, तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो क्या था यार, मैं ट्रेन ऑन ट्रेनिंग डेटा मेजर थी, हाँ। तो अब उसके बाद क्या कहते हैं कि यू गिव, यू प्रेजेंट द टेस्टिंग डेटा टू द मॉडल, लर्न्ड मॉडल और ट्रेन मॉडल आप उसको कह रहे हैं, एंड मेजर द परफॉर्मेंस बेस्ड ऑन द वैल्यूज, यू गो बैक एंड ट्यून द ML प्रोसेस। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपकी टेस्टिंग परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है तो गो बैक एंड चेंज द पैरामीटर वैल्यूज, चेंज द फीचर सिलेक्शन मेथड दैट यू यूज्ड, चेंज द सैंपल, चेंज द एल्गोरिथम इफ यू वांट, ब्ला ब्ला ब्ला, पता नहीं क्या कुछ और कर सकते हैं इसके अंदर। तो आपको बार बार पीछे आके बार बार ट्यूनिंग करनी पड़ती है, तो ये मशीन लर्निंग में एक आम ये चीज़ है जब आपने एक पाइपलाइन में काम करना होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम जो हम सिनेरियो की बात कर रहे थे वो हम यहाँ पर बात कर रहे थे इस चीज़ की, जो मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पर अब कहानी ये चल रही है कि आई हैव अ पॉजिटिव एंड अ नेगेटिव फ्रॉम द टारगेट, टारगेट इज द टारगेट इन द टेस्टिंग डेटा। ठीक है, तो टेस्टिंग डेटा जो मेरे पास है उस, वो डेटा लेबल्ड है, लेकिन वो लेबल मैंने, जाहिर सी बात है एल्गोरिथम को तो नहीं बताया ना, मैंने तो उसको बगैर लेबल के डेटा दिया है, सही है, टेस्टिंग में बगैर लेबल के डेटा दिया है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ अभी, just wait up on this, I'm sorry about that, मैं also not feeling really great. सॉरी यार, एक मिनट बस, मैं थोड़ा सा, मुझे स्पेस दे दें आप लोग, मैं थोड़ा सा, सर अगर आपकी तबीयत खराब हो रही है, वी कैन रीस्केड्यूल द क्लास। नहीं वो रीस्केड्यूल जरा मुश्किल हो जाता है, मैं पहुंच गया हूँ, वो बस कोई ऐसा मसला नहीं है, इट्स ओके। ओके सो मैं ये, जैसे ये मार्केटिंग का डेटा है, डायरेक्ट मार्केटिंग जो लोग करते हैं, तो ये हमारी ओल्ड कैंपेन है। ओल्ड कैंपेन में मेरे पास रिस्पांस वेरिएबल है, राइट, के किस कस्टमर ने मुझे क्या रिस्पांस दिया था उसका मार्केटिंग का। तो ये मेरा ट्रेनिंग डेटा है और इसके अंदर मेरे पास तकरीबन ये 1000 के करीब रोज हैं। तो आई वॉन्ट द मॉडल टू लर्न के कौन से कस्टमर्स मेरी मार्केटिंग कैंपेन को रिस्पॉन्ड करते हैं और कौन से जो है ना मार्केटिंग कैंपेन को रिस्पॉन्स नहीं करते, ठीक है। लेकिन जब मैं व्हेन आई विल लर्न ऑल द मॉडल वगैरह, तो फिर उसके बाद जो, अच्छा आप लोगों को नजर नहीं आया शायद ये, सॉरी डिड यू सी द फाइल?
सॉरी अबाउट दैट नहीं नहीं सर हाँ ये रिस्पॉन्स है अब आ गई होगी ये रिस्पॉन्स वेरिएबल है दिस इज द लेबल दैट आई वांट टू प्रेडिक्ट तो ये मेरा उसका डेटा है मार्केटिंग का डेटा है सो ये मेरे सारे प्रिडिक्टर्स हैं इसको अभी हमने रैंगल बिल्कुल भी नहीं किया रैंगलिंग के बाद ही सारा काम होगा ये मेरा लेबल है तो आई वांट द सिस्टम टू लर्न के किन कंडीशंस में लोग यस कहते हैं और किन कंडीशंस में लोग नो कहते हैं ताकि मैं आपको फिर नए लोगों के बारे में पूछ सकूं कि इनको मुझे मार्केट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए सही है ये दिस इज द थिंग अब ये मेरा ट्रेनिंग डेटा है राइट तो इसमें लेबल मेरे पास मौजूद है और जब मैं आपके पास व्हेन आई विल गिव द टेस्टिंग डेटा टू द सिस्टम तो टेस्टिंग डेटा में अगर आप ये देखें ये वाला जो दिस इज द टेस्टिंग डेटा तो टेस्टिंग डेटा में देयर इज नो लेबल अवेलेबल तो ये आप डायरेक्टली उसको दे देंगे और वो आपको पूरा इसका पूरा फिलअप करके दे देगा राइट बेस्ड ऑन द मॉडल तो टेस्टिंग डेटा में आपके पास लेबल नहीं होता दिस ऑल आई वांटेड टू शो यू और जो उसके बाद राइट नाउ जस्ट कम बैक हियर नाउ तो इसकी फाउंडेशन हमने बना ली है राइट सो ये जो टारगेट है टारगेट का मतलब है लेबल ऑब्वियसली और एक मेरा पॉजिटिव क्लास है एक मेरी नेगेटिव क्लास है एक मेरी प्रेडिक्टेड है दिस इज व्हाट इज द एक्चुअल इन द टेस्टिंग डेटा ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि हिडन लेबल्स ऑफ टेस्टिंग जो कि मैंने अभी तक मतलब एल्गोरिथम को नहीं बताया एल्गोरिथम को तो मैंने लेबल को हटा के दिया है और ये जो है दिस इज बेसिकली ये जो मॉडल है इसको मैं लिख देता हूँ व्हाट द ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स जो है ना ये हम क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं ये प्योरली सुपरवाइज्ड की बात हो रही है इस वक्त वी आर टॉकिंग अबाउट अ सुपरवाइज्ड लर्निंग सिनेरियो जिसमें मेरे पास लेबल मौजूद है और मैं क्लासिफिकेशन कर रहा हूँ और मेरे पास दो क्लासेस हैं जो कि हमारा टिपिकल क्लासिफिकेशन का सिनेरियो होता है इवन अगर जब आप डीप लर्निंग वगैरह करते हैं तो उसमें भी क्लासेस दो ही होती हैं ज्यादातर ना अनलेस के कोई इमेज में आप ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट कर रहे हो लेकिन आमतौर पे हम इमेजेस में एक ही चीज को डिटेक्ट करते हैं जैसे आप बता दें कि इमेज के अंदर कोई आपको कोई नजर आ रहा है कोई स्ट्रेंज एक्टिविटी नजर आ रही है वो डिटेक्ट कर लें समथिंग लाइक दैट ठीक है तो ये मैं कहता हूँ कि मॉडल प्रेडिक्शन अच्छा कंफ्यूजन मैट्रिक्स में समझ में आ गई आपको जिसने भी सवाल पूछा था जी सर अच्छा हाँ अब हम सिंपली करते ये हैं कि हम कंपेयर करते हैं कि सिस्टम ने जो पॉजिटिव प्रिडिक्ट किए हैं ठीक है सिस्टम ने कितने पॉजिटिव प्रिडिक्ट किए हैं जो कि एक्चुअली में उसमें पॉजिटिव थे ठीक है तो यहाँ पर ये नंबर ए आ गया तो इसको मेरे ख्याल में मैं आपको एक उससे अगर बता दूंगा ना तो वो ज्यादा बेहतर हो जाएगा आपके लिए आसान है आप में से कुछ लोगों को तो ऑलरेडी पता होगा ये इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं है अब लेट्स से मेरे पास यहाँ पर मैं रिस्पांस के लिए चलो कह देता हूँ तो ये मेरे पास एक्चुअल मैं बता रहा हूँ कि लेट्स से कि चलो सिस्टम ये सॉरी सिस्टम क्या कर रहा हूँ मशीन लर्निंग और एक्चुअल और मैं पहली 10 रोज की बात करता हूँ ठीक है तो मशीन लर्निंग ने मुझे कहा कि जी जी ये रिस्पॉन्स है नहीं नहीं ये नहीं करेगा ये करेगा ये करेगा और ये नहीं करेगा ये करेगा ये नहीं करेगा ठीक है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और लेट्स से कि आखिर में आप कह देंगे ये अच्छा एक्चुअली क्या था एक्चुअली यहाँ पे यस नो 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 यस नो यस नो नो ठीक है ये मशीन लर्निंग की आउटपुट है पहली 10 कस्टमर्स के बारे में और ये एक्चुअल लेवल है अब मैं कंफ्यूजन मैट्रिक्स यहाँ बनाता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ यस और नो
और यहाँ पे भी लिखता हूँ यस और नो, और यहाँ पे मैं कहता हूँ टारगेट, और यहाँ पे मैं कहता हूँ मॉडल, सही है। तो ये वैसे ही इसको मर्ज कर लेता हूँ और इसको मर्ज कर देता हूँ सारा। अच्छा अब आप मुझे बता, अच्छा ये मैंने एक रो वो कर दी बीच में, सॉरी तो मैं नीचे खींच लेता हूँ, ठीक है जी। अब मॉडल ने कितने यस प्रेडिक्ट किए हैं जो एक्चुअली यस थे? सर टारगेट इज एक्चुअल, जी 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 टारगेट इज एक्चुअल, बिल्कुल वो तो टारगेट उसको ऐसे लिखा हुआ है, ये एक्चुअल जो टेस्टिंग डेटा में ना वो है। तो मॉडल ने कितने यस, थ्री, हाँ थ्री, ठीक है। अच्छा मॉडल ने कितने यस प्रेडिक्ट किए जो एक्चुअली नो थे? तो बाय एन, बाय एन और बाय एन, ये भी थ्री हो गए, ठीक है वो भी थ्री। अच्छा मॉडल ने कितने नो प्रेडिक्ट किए जो एक्चुअली यस थे? तो एन वाई तो मेरे पास कोई भी नहीं है, तो ये जीरो हो गया। और मॉडल ने कितने नो प्रेडिक्ट किए जो एक्चुअली नो थे? वो ऑब्वियसली फिर बाकी चार रह जाएंगे, एक दो तीन चार, ठीक है। तो जस्ट टू मेक इट मोर, अरे मैं खींच रहा हूँ खावा खा, तो बहुत बच्चों वाली चीज है लेकिन चले। अच्छा अब मेरे लिए ज्यादा जरूरी चीजें क्या हैं? आप खुद सोचें कि ऑब्वियसली द फैक्ट के जो सबसे जरूरी चीज मेरे लिए रिस्पांस के लिए यस है, तो 10 में से 3 लोगों का मुझे था कि मॉडल एक्यूरेसी इंपॉर्टेंट नहीं है कि 70% उसने सही प्रेडिक्ट किया, 30% उसने गलत प्रेडिक्ट किया। अभी देखिए इसको इसको रीड करने के तीन चार मुख्तलिफ तरीके अभी हम सारे देख लेते हैं, ठीक है। मैं अभी बात ये कर रहा हूँ कि ये तो चीज हमें समझ में आ गई, दिस सीम्स प्रीटी सिंपल। अब इसको इंटरप्रेट कैसे करना है कि ऑब्वियसली मेरे लिए ज्यादा जरूरी चीज इस केस में क्या है कि यस का रिस्पॉन्स आए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ओवरऑल देखूंगा कि कितने लोग थे जो एक्चुअली यस थे मेरे डेटा में, सही है, मेरे डेटा में, यानी ये पूरा डेटा जो था उसमें टोटल यस कितने थे? उसमें टोटल यस 1, 2, 3 थे, ठीक है। और तीनों को मेरे मॉडल ने सही प्रेडिक्ट कर दिया है, राइट। टोटल यस कितने थे? 3+0 मेरे एक्चुअल डेटा में टोटल यस इतने थे, और तीनों को मेरे मॉडल ने यस प्रेडिक्ट किया है। तो ये मेरे लिए बड़ी जबरदस्त बात है, इसको मैं कहूंगा कि मेरी प्रिसीजन जो है वो 100% है। इसको मैं इस तरह कर लेता हूं कि प्रिसीजन यस क्लास की मेरी 100% है। कि प्रिसीजन का मतलब क्या होता है कि टोटल कितने यस थे आपके डेटा में, उसके अंदर से जो है मॉडल ने कितने सही यस प्रेडिक्ट किए, वो मेरी जो है ना, नहीं नहीं प्रिसीजन ये नहीं होती, आई एम सॉरी अबाउट दैट, ये रिकॉल होता है, आई एम सॉरी रिकॉल, ठीक है। रिकॉल ये होता है कि मेरे डेटा में टोटल क्लास की इंस्टेंसेस कितने थे, वो मेरे डेटा में यस के इंस्टेंसेस 3 थे, राइट। आ रही समझ में बात? ये तो देख रहे हैं सर, इसमें यस कितने हैं, एक्चुअल में यस कितने हैं? 3 है सर, 3 है ना, और मॉडल ने यस कितने प्रिडिक्ट किए? 3, 3। हाँ 3, तो टोटल मेरे पास जितने मेरे पास यस थे, रिकॉल मुझे क्या बता रहा है कि मेरे डेटा में जितने भी यस थे वो सारे के सारे यस प्रिडिक्ट हो गए हैं, ठीक है। तो ये इन दोनों को अगर मैं प्लस करता हूं ऊपर नीचे, तो ये मेरे पास है कि मेरे डेटा में टोटल यस कितने थे, तो यानी जितने भी यस थे वो सारे के सारे यस प्रिडिक्ट हो गए हैं। तो ये मेरे लिए तो बड़ी, ये ईद का समय मेरे लिए, ठीक है। अगर मैं इसको यूं चेंज कर दूं कि
लेट्स से कि आई मेक दिस एज यस एज वेल, ठीक है, अब यहाँ पे क्या चेंज आएगा भाई, एक वन यहाँ पर आ जाएगा क्योंकि वो मॉडल है, नो प्रेडिक्ट किया, एक्चुअली वो यस था, टारगेट में यस था, टारगेट में यस के नीचे आ रहा है लेकिन मॉडल में नो के नीचे आ रहा है, ठीक है, दोनों में से भी तो एक कम हो जाएगा, हाँ ये थ्री हो जाएगा शायद, जी सर, ठीक है, तो अब मेरे पास टोटल यस कितने थे डेटा में, तीन, नहीं आपने बदल दी तो चार हो गए, ये थ्री प्लस वन कर देना, अच्छा इसको इसको हम कहते हैं ट्रू पॉजिटिव और इसको हम कहते हैं ट्रू नेगेटिव, इसको क्यों कहते हैं, ये तो बिल्कुल आपको समझ बच्चों वाली बात है कि जितने नो थे वो, यानी कितने नो थे वो नो प्रेडिक्ट हो गए वो ट्रू नेगेटिव्स हैं, यानी मॉडल ने जो यस प्रेडिक्ट किए वो एक्चुअली यस कितने थे वो ट्रू पॉजिटिव कहलाता है, सही है, अच्छा इसी तरह ये क्या हो गया, इसको क्या हम कहेंगे, ये मॉडल ने कहा कि भाई यस है पॉजिटिव है लेकिन एक्चुअल में वो नो है तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स पॉजिटिव, ठीक है, कि भाई तुम पॉजिटिव तो कह रहे हो लेकिन तुम फॉल्स हो, तुम पॉजिटिव कह रहे हो लेकिन तुम फॉल्स हो क्योंकि क्लास तो फॉल्स नहीं है, क्लास तो एक्चुअली नो है, तो यू आर अ फॉल्स पॉजिटिव, और ये क्या होगा भाई इसी तरह, फॉल्स नेगेटिव, हाँ फॉल्स नेगेटिव हो जाएगा, खत्म, बहुत ही आसान है ये, तो आप परेशान ना हो इससे, तो सर चेंजेस के बाद रिकॉल अभी भी 100% ही है भाई, अभी रिकॉल की बात मैं भी बताता हूँ आपको, देखें बात ये होती है कि हमारे पास दो चीजें हैं बल्कि तीन चीजें हैं, जैसे नसीर ने बोला डिसीजन रिकॉल, सॉरी व्हाट दैट, रिकॉल और एक्यूरेसी, अब एक्यूरेसी क्या होती है ये अभी हम बात, हालांकि एक्यूरेसी तो सबसे पहले देखी जाती है लेकिन अभी मैं मेरा उससे सरोकार नहीं है, मैं अभी आपको क्लास के अंदर लेके जाना चाहता हूँ क्योंकि मैंने आपको बताया कि हमारे लिए एक पर्टिकुलर क्लास ज्यादा इंटरेस्टिंग हो सकती है एज कम्पेयर टू बोथ द क्लासेस टुगेदर, दिस इज फॉर इंडिविजुअल क्लास, ये हर क्लास की अलग अलग निकाली जाती है, दिस इज ऑल्सो फॉर इंडिविजुअल क्लास, दिस इज कलेक्टिव फॉर बोथ क्लासेस, एक्यूरेसी जब आती है वो ये बताती है कि ओवरऑल आपके क्लासिफायर ने दोनों क्लासेस को कितना अच्छा सीखा है ओवरऑल, लेकिन वो थोड़ा सा धोखे की बात भी हो सकती है, ठीक है, कि मसलन उसने, मैं मिसाल देता हूँ आपको कि जैसे फ्रॉड का डेटा है, फ्रॉड के डेटा में अगर मेरे पास 1000 रोज हैं ट्रेनिंग की, उसमें से सिर्फ 5 रोज फ्रॉड की हैं और 995 रोज जो हैं वो नॉन फ्रॉड की हैं, अब आप मुझे बताएं कि मॉडल की लर्निंग जस्टिफाइड किस तरह होगी, आप मॉडल को बता रहे हो 995 दफा बता रहे हो कि ये नो है नो है नो है, सिर्फ 5 दफा उसको बता रहे हो कि ये फ्रॉड है, तो जाहिर सी बात है मॉडल फ्रॉड को अच्छी तरह तो नहीं सीखेगा ना, क्या ख्याल है, अच्छा अब अगर आप टेस्टिंग डेटा के ऊपर उसको बताएंगे टेस्ट करेंगे तो एक्यूरेसी क्या आ जाएगी 93% 94%, क्यों जवाब दें इसका, सर्वर नो की प्रेडिक्शन सही कर रहा होगा ना कि नहीं हो रहा, हाँ वो नो की परफॉर्मेंस उसकी इतनी अच्छी होगी कि वो पूरे एक्यूरेसी को बेसिकली ओवरवेल्म करके 90% से ऊपर की वैल्यू दे रही हो, और आप समझेंगे यार जबरदस्त यार मेरा तो फ्रॉड का मॉडल जो है वो तो बड़ा बम्बास्टिक है, लेकिन जब आप उसकी फ्रॉड क्लास की यस क्लास की प्रिसीजन देखेंगे जाके तो फिर आपको समझ में आएगी कि जितने भी फ्रॉड के केसेस थे टेस्टिंग डेटा में उसको मॉडल ने क्या किया, जी गलत क्लासिफाई किया, जितने फ्रॉड के केसेस थे उसको उसने कह दिया ये फ्रॉड है ही नहीं, क्यों भाई उसने सीखा ही नहीं, तुमने डेटा नहीं दिया उसको ज्यादा, भाई एक बच्चे को आप 2 किताबें लेके दें, ठीक है, एक किताब आप उसको 90 दफा पढ़ाएं ये देखो ये है पेज है, और एक किताब आप उसको सिर्फ जो है ना वो 10 दफा पढ़ाएं फिर आप उसका एग्जाम लें तो वो सारा जवाब जो है वो पहली किताब के मुताबिक देगा, तो फ्रॉडुलेंट का जो डेटा होता है ना फ्रॉड का, जो हम फ्रॉड की बात करते रहते हैं कि बैंकिंग में फ्रॉड हो रहा है ये हो रहा है ये हो रहा है,
मसला उसका ये होता है कि उसमें डेटा कम होता है, तो उस तरह के डेटा में एक्यूरेसी को देखना वो सही नहीं है। उसमें हम बेसिकली प्रिसीजन और रिकॉल को चेक करते हैं, क्योंकि वो हम उसमें इंफरादी क्लास की परफॉर्मेंस को टेस्ट कर सकते हैं। ये बात समझ में आ गई है? यस सर। तो अब एक कस्टमर है मेरे, मैं टेलको कंपनी हूं, मेरे पास 6 मिलियन कस्टमर है, ठीक है, और मैं ये जानना चाहता हूं कि चर्न कौन करता है। 6 मिलियन में से हर 3 महीने के बाद 50 लोग सिर्फ चर्न करते हैं, और मैं एक मॉडल बना लूं जिसमें 90% रोज नॉन चर्नर्स की हो, तो ये कौन सी बड़ी बात है? आई नीड टू हैव अ बैलेंस्ड डेटा। इसलिए हमारे पास जो कॉन्सेप्ट आता है वो, दैट्स व्हाई वी नीड टू हैव अ बैलेंस्ड डेटा। बैलेंस्ड का मतलब क्या है? द अमाउंट ऑफ रोज फॉर ईच क्लास शुड बी approximately equal. सही है, ये बात तो समझ में आ गई है भाई। जो चीज आपने सिखानी है उसकी तादाद तकरीबन बराबर होनी चाहिए, ठीक है। If you are not able to do that, if the data does not permit that, फिर क्या होगा? Then, जी कौन बताएगा? सर तो फिर बायसनेस आ जाएगी ना अगर वो नहीं होता। नहीं, मैंने मॉडल फिर भी हर हाल में लर्न करना है, लेकिन मेरे पास बैलेंस नहीं आ रहा है। प्रिसिशन कम हो जाएगी। नहीं, वो तो होगी, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि मैं फिर भी कुछ करूं इस तरह कि मेरा डेटा बढ़ जाए। सर, विल द डेटा बी स्क्यूड देन? सर, रैंडमाइज करेंगे? यस, मैं कर सकता हूँ। इसमें हमारे पास कुछ टेक्निक्स होती हैं ओवर सैंपलिंग और अंडर सैंपलिंग की। आई कैन अंडर सैंपल दी नो क्लास, उसका मैं साइज कम कर दूं, और आई कैन ओवर सैंपल दी फ्रॉडुलेंट क्लास, यानी मैं उसका सैंपल साइज बढ़ा सकता हूँ। अब आप मुझे बताएं भाई ये कैसे मुमकिन है? तो भाई मैं आपको बताऊंगा कि जो मैंने आपको रैंगलिंग में बात सिखाई थी, मैंने आपको रैंगलिंग में सिखाया था कि हर कॉलम की अपनी डिस्ट्रीब्यूशन होती है। अगर मुझे जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का अंदाजा हो जाए, प्रिडिक्टर्स की जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन का अंदाजा हो जाए जो कि यस क्लास की है, आई कैन यूज दैट जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन टू सैंपल ओवर सैंपल, आई कैन क्रिएट अनदर सैंपल। ये जो डीप लर्निंग के अंदर जो जनरेटिव मॉडल्स होते हैं, जैसे ऑटो इनकोडर्स हो गए, गैन्स हो गए, या रेडियल रिस्ट्रिक्टेड बोल्ट्ज़मैन मशीन हो गए, ये क्या करते हैं? ये आपके डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन को लर्न करते हैं और उसकी बेस पे वो आपके डेटा जैसा नया डेटा जनरेट करते हैं। That's what they do. तो ये मशीन लर्निंग में ये काम हमें करना पड़ेगा। तो अब ये स्मॉल स्केल के ऊपर काफी अरसे से ऑलरेडी काम हो रहा है कि हम इस तरह के फ्रॉड डेटा के केस में हम अंडर सैंपल ओवर सैंपल वगैरह कर सकते हैं। तो इसको हम इट इज क्वाइट पॉसिबल। पाइथन में भी छोटा सा काम है करने का, बहरहाल ये किया जा सकता है। लेकिन इसको, जैसे आपने कहा कि बायसनेस का खतरा है, तो इसको जरा ध्यान से सोच समझ के एक्सपीरियंस से करना पड़ता है, वरना तो आप सर इसकी क्रेडिबिलिटी क्या होती है इस सैंपल की? आपको शायद मेरी बात जो है ना वो समझ में नहीं आई। मैं आपको दोबारा से, कैपेबिलिटी का क्या मतलब? क्रेडिबिलिटी सर, मतलब ये सही है या नहीं? बिल्कुल ये सही है, ये ट्राइड एंड टेस्टेड टेक्निक है जो कि आपकी काफी अरसे से मशीन लर्निंग कम्युनिटीज इस्तेमाल करती हैं। अलबत्ता ये होता है कि वी आर वेरी कॉशियस अबाउट इट, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि वी कैन आइदर ओवर सैंपल दी फ्रॉड या यस क्लास, ओवर सैंपल दी डेटा फॉर दी फ्रॉड यानी यस क्लास, और वी कैन अंडर सैंपल the data for the non fraud or the no class. sir, ek sawal puchun? ji sir, ek sawal puch lu? ji sir, basically agar hum ye pehli wali cheez karte hain ki agar hum over sample karte hain, to agar aapka model pehle un patterns ko pick up karke मतलब एक पैटर्न जनरेट कर रहा है कि हाँ फ्रॉडुलेंट के हमारे पास कम है मगर इनके अंदर ये पैटर्न है, और फिर डेटा को डुप्लीकेट कर रहा है बेस्ड ऑन दैट पैटर्न,
isn't that problematic? Because वो एक वो echo chamber बन जाता है कि आप basically मतलब वही बात बार बार कह रहे हैं. It's like आप data को copy paste करके ज्यादा कर रहे हैं. Isn't that a problem? देखें ये बात हम उस वक्त कर सकते हैं जब हम ये देखें कि ओवर सैम्पलिंग में एल्गोरिथम क्या कर रहा है. व्हाट आई एम अज्यूमिंग इज के व्हाट डू यू मीन बाय द डिस्ट्रीब्यूशन इन मशीन लर्निंग वी अज्यूम के द डिस्ट्रीब्यूशन रिमेन्स कॉन्स्टेंट दैट्स व्हाई वी कैलकुलेट ऑल द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व्स एक्सेट्रा एंड डू ऑल द टेस्टिंग ऑफ नॉर्मैलिटीज वंस वी गेट द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द डेटा और द गॉसियन मिक्सचर आप कह लें. So, अब उस गॉसियन के अंदर मैं जो चाहे करूं मैं सेफ हूं और यही रियल लाइफ में भी हो रहा होता है कि जब तक मेरा डेटा कोई एरोनियस नहीं हो जाता मेरी डिस्ट्रीब्यूशन से डेविएट नहीं करता मेरे मशीन लर्निंग की परफॉर्मेंस कॉन्स्टेंट रहेगी. अब यहाँ पे हमने सिंपल करना यह है कि फ्रॉडुलेंट डेटा का अगर हम गॉसियन मिक्सचर डिस्ट्रीब्यूशन लर्न कर लें I can use that Gaussian mixture to generate the new data and I will not be wrong because I am within the limits of the distribution jo ki maine training data se learn ki hai and provided that I do have a large sample size. So no, it will not be wrong. Unless ke, it will not be wrong unless ke jo main oversampling ki technique use kar raha hu wo itni naive hai ki mujhe usme confidence nahi hai. Theek hai, to it will be wrong. Achha, दूसरा तरीका ये हो सकता है इफ यू आर अफ्रेड टू लेट्स से के मेस विद द यस क्लास देन यू कैन कंसंट्रेट ऑन जस्ट अंडर सैंपलिंग. ठीक है द नो क्लास आप यस को छोड़ दें आप नो को अंडर सैंपल कर दें उसमें क्या मसला है. वो तो अंडर सैंपल की सबसे बच्चों वाली टेक्निक तो ये है कि आप रोज को डिलीट कर दें मतलब रोज को आप आर्काइव कुछ रोज बीच में से निकाल दें ताकि जो नो की रोज है वो तकरीबन उतनी हो जाए जितनी फ्रॉड की है. लेकिन ये चीज अब फिर भी अच्छी चीज नहीं है उसकी वजह ये है कि फिर आपका डेटा का साइज बहुत कम हो जाएगा. ठीक है तो डेटा ट्रेनिंग डेटा कम होगा तो मशीन लर्निंग मॉडल फिर आपके कोई दोनों क्लासेस को सही तरह नहीं सीख पाएगा. तो देन यू आर गोइंग टू गो बैक अगेन एंड से कि मैं अपने ओवर सैंपल ही कर लेना चाहिए. तो इसके अंदर पाइथन के अंदर टेक्निक्स हैं स्मोटिंग टेक्निक है उसके अलावा भी कुछ टेक्निक्स होंगे. अरे जिसके ये अब सर जैसे इंटरेस्ट रेट के जितने मॉडल्स हैं अक्रॉस द वर्ल्ड वो पॉजिटिव इंटरेस्ट रेट को देख के बने थे फिर जब ये नेगेटिव इंटरेस्ट रेट्स ओवर द लास्ट फ्यू इयर्स हमने देखा आने शुरू हो गए तो वो मॉडल तो बिल्कुल ही नेगेटिव इंटरेस्ट रेट को लेना ही नहीं आता था उसको. तो फिर उस सिचुएशन में हम उसको रिट्रेन करेंगे और या तो फिर पूरा ये नया एल्गोरिथम बनाना. जो मैं एक बात यहाँ कंप्लीट कर दूं मैं आपको बताता हूँ आजकल मेरे नजरिए में जो हमें काम करना चाहिए ना जो कि आप लोग अपने इंडस्ट्रीज में भी ट्राई करके देख सकते हैं मेरी आपको फुल रिकमेंडेशन है लेकिन मुझे आप प्लीज बता जरूर दीजिएगा ताकि क्योंकि मेरा प्लान ये है कि जो मशीन लर्निंग की जो गाइडलाइंस है उसके ऊपर एक थोड़ी सी बुकलेट बनाई जाए एट द एंड ऑफ दिस कोर्स. तो जो भी आप एक्सपेरिमेंट वगैरह ट्राई करें वो मुझे पर्सनल ईमेल के थ्रू जरूर या मैसेज के थ्रू बता दिया करें कि ये चीज हमने ट्राई की है उसका ये रिजल्ट आया है. ठीक है तो एक चीज जो हम ट्राई करने की है जो हम अपनी लैब में भी आजकल कर रहे हैं वो ऑटो एनकोडर्स है. आई कैन यूज ऑटो एनकोडर्स फॉर ओवर सैम्पलिंग या यू कैन से के जनरेटिंग न्यू डेटा फॉर अ पर्टिकुलर क्लास. और ये मैं आपको एक अपना दिखाता हूँ. I hope I will be able to get that. ये हमारा कौन सा पेपर था? Let me just check. Sorry about that, मैं जरा इसको पब्लिकेशन का सिर्फ नाम भूल गया तो हाँ ये मैं आपको let's hope we can reshare. अच्छा
अच्छा ये हाँ ये ठीक है, ये हमारा पेपर था जो एक मदीना तुल मुनव्वरा की कॉन्फ्रेंस में एक्सेप्ट हुआ था। इसमें हमने एग्जैक्टली ये काम किया था कि हमारे पास जो डेटा था वो नेटवर्क का डेटा था, और इसके अंदर ये था कि इंट्रूजन्स के कुछ क्लासेस थी कि किस किस किस्म का नेटवर्क में फ्रॉड का या थेफ्ट का आप कह लें कि अटैक हो सकता है, इंट्रूजन्स किस किस किस्म की हैं। तो इसमें हमारे पास क्लासेस भी कोई 7-8 थी, और सारे क्लासेस की जो वो थी ना, क्या कहते हैं, डेटा बहुत ही लिमिटेड था। नॉर्मल का डेटा बहुत ज्यादा था और एक्चुअल का डेटा बहुत लिमिटेड था। ठीक है, तो हमने इसमें किया ये था कि हमने इसमें ऑटो इनकोडर इस्तेमाल किए थे। ऑटो इनकोडर हमने यूज किया था इसके अंदर, आप इसको इस तरह कह लें कि पहले हमने ऑटो इनकोडर यूज किया, ट्रेनिंग डेटा है, यहाँ पर हमने ऑटो इनकोडर डाला। ऑटो इनकोडर हमने यूज किया कि तुम डिस्ट्रीब्यूशन को सीख लो, इंट्रूजन की डिस्ट्रीब्यूशन को। और मेरे ख्याल में हमने हर इंट्रूजन की हमारे पास तकरीबन 10 टाइप्स थी, और हर टाइप को हमने अलग अलग तरीके से ऑटो इनकोडर पे चलाया था। तो ऑटो इनकोडर ने फिर हमें डेटा ओवर सैंपल हमने उससे करवा लिया। ये हमने एक्सपेरिमेंट करके देख लिया हुआ है, और इस पे जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें लिखा हुआ है पेपर के अंदर कि इसके अंदर हमारी एक्यूरेसी आ रही थी, वो आ रही थी तकरीबन 82%, जो कि मल्टी क्लास प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छी है। ठीक है, कि अननोन अटैक की जब मैं एक्यूरेसी निकाल रहा था एग्रेस ओवरऑल कलेक्टिवली फॉर ऑल द अटैक्स टुगेदर, सो आई वाज एबल टू डिटेक्ट द अटैक विद 82% एक्यूरेसी। और डिटेक्शन के लिए फिर मैंने LSTM इस्तेमाल किया था, मैंने कोई भी बोल क्या कहते हैं, आई डिड नॉट यूज द ट्रेडिशनल मॉडल्स, लेकिन खैर हो सकता है कि रैंडम फॉरेस्ट पे एक्सजी बूस्ट के ऊपर मे बी मुझे 85-86 मिल जाती, वो हमने ट्राई करके नहीं देखा फ्रेंकली, क्योंकि सारा काम डीप लर्निंग पे था। लेकिन मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि जो आजकल का ये जो प्रॉब्लम हम डिस्कस कर रहे हैं वो आपका इस तरह सॉल्व हो सकता है। प्रॉब्लम आपके लिए ये आएगी कि ऑटो एनकोडर के हमारे पास वेरियंट्स बहुत ज्यादा हैं। तो मेरे पास जो ऑटो एनकोडर है, एक तो वो वेनीला है जो कि बेसिक लेवल पे होता है, फिर एक बड़ी आला चीज है वेरिएशनल ऑटो इनकोडर, फिर एक चीज होती है कंडीशनल ऑटो इनकोडर, फिर एक होती है स्पार्स स्पार्स ऑटो इनकोडर, फिर एक होती है डीनॉइजिंग ऑटो इनकोडर, एक होता है कॉन्ट्रैक्टिव ऑटो इनकोडर, पता नहीं क्या क्या चीजें निकलती रहती हैं। अब आपने कौन सा इस्तेमाल करना है, क्या करना है, तो ये चीज फिर एज अ डेटा साइंटिस्ट आपको ये सारी मुशक्कतें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। तो लेकिन अगर आप ये काम कर लेते हैं तो फ्रॉड डिटेक्ट करने के लिए बहुत ही अलग किस्म का एक मॉडल हो सकता है। मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसके ऊपर एक प्रोजेक्ट भी ऑफिशियली लॉन्च करूँ, ये अच्छा मेरे लिए हो जाएगा एक्सपेरिमेंट, अगर कोई किसी स्टूडेंट को ये काम दे दिया जाए तो। ये चीज है, तो इसको आप समझ लें कि ये मसला हल हो सकता है, दिस विल नॉट बी बायसनेस, क्योंकि हमने इसको कम से कम प्रूव करके दिखा दिया है कि ये चीज आपका काम कर सकती है, और आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ अटैक्स जो है ना उसको आप अच्छे एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। ये जो डेटा सेट था इस पब्लिकेशन में, जो डेटा सेट था वो हमारा स्टैंडर्ड डेटा सेट है जो नेटवर्क सिक्योरिटी में इस्तेमाल होता है, मुझे उसका नाम अभी याद नहीं आ रहा, तो पूरी दुनिया उसी पे रिसर्च करके दिखाती है, वो रिसर्च का हमारा स्टैंडर्ड डेटा सेट है। तो इन दैट वे के यू यू आर बेटर ऑफ यूजिंग डीप लर्निंग रादर देन पाइथन टेक्निक्स लाइक स्मोटिंग, लेकिन चूंकि आपके पास डीप लर्निंग का नॉलेज नहीं है तो लिहाजा आप दोनों चीजें ट्राई करके देख लें, जो आपको समझ में आती है वो फिर आप देख लीजिएगा। लेकिन मेरा ख्याल में इंडस्ट्री को इस वक्त इसी तरफ जाना चाहिए जो मैंने आपको बताया है, दे शुड गो टूवर्ड्स द ऑटो इनकोडर। ठीक है, तो ठीक है, ये बात समझ में आ गई है? सर, हमें कैसे पता कि ऑटो इनकोडर सही डेटा जनरेट कर पाता है जो कि उसकी हम ट्रेनिंग मतलब करते हैं ना, ऑटो इनकोडर इज अ न्यूरल नेटवर्क, उसकी हम ट्रेनिंग करते हैं एक्चुअल डेटा के ऊपर, और जब हम होती सेटिस्फाई हो जाते हैं उसकी ट्रेनिंग परफॉर्मेंस से, तो इट मींस कि वो उसने आपकी आपकी इनपुट डेटा की तरह डेटा जनरेट करना शुरू कर दिया है, खत्म। सर? तो जो हमने न्यूरल नेटवर्क बनाया है उसी को यूज करके हम अपना मेन क्या कहते हैं प्रेडिक्शंस नहीं कर सकते, बजाय कि हम प्रेडिक्शन को कंप्लीट करने के लिए एक ऑटो एनकोडर बनाए फिर हम दोबारा। हम अभी उसकी बात कर रहे हैं कि हम सिर्फ अभी इस चीज की बात कर रहे हैं कि अगर आपके पास इस तरह का सिनेरियो है कि फ्रॉड का डेटा आपके पास बहुत कम है ना, तो मैंने आपसे कहा कि हमें ओवर सैंपल करना चाहिए। ठीक है, आपने ओवर सैंपल करने के लिए मेरे पास अभी भी टेक्निक्स हैं स्मोटिंग वगैरह की, जो सक्सेसफुल भी हैं,
लेकिन मैंने आपको बताया ये है कि अब शायद अगर डेटा थोड़ा सा बड़ा हो, कॉम्प्लिकेटेड हो, तो आपको ऑटो इनकोडर्स अब यूज करने चाहिए, वो ज्यादा रिलायबल चीजें हैं ओवर सैंपल करने के लिए, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ। अच्छा तो ये हो गया, तो अब हम कहाँ पे थे, हम कहाँ से कहाँ निकल गए यार, सॉरी। राइट, तो हाँ मैं आपको बता रहा था कि ये फ्रॉड से कहानी चली थी कि आई विल नीड टू लुक एट द परफॉर्मेंस ऑफ इंडिविजुअल क्लासेस रादर देन द लुकिंग परफॉर्मेंस कलेक्टिव परफॉर्मेंस फॉर द एक्यूरेसी व्हिच इज नॉट प्रोबेबली गोइंग टू गिव मी द गुड रिस्पॉन्स इन सच अ केस जिसमें मेरे पास ओवर सैम्पलिंग अंडर सैम्पलिंग की जरूरत हो। तो फ्रॉड के केसेस के अंदर इवन जब कस्टमर चर्न करता है, टेलको कस्टमर जब चर्न करता है, तो इवन उस केस के अंदर भी जो है ना वो चर्न ज्यादा नहीं होते हैं, उसमें भी आपको ये ओवर सैम्पलिंग अंडर सैम्पलिंग की टेक्निक्स इस्तेमाल करनी पड़ सकती हैं, वरना आपका मॉडल सवाल ही पैदा नहीं होता सही लर्न करे। अगर आप थोड़ा सा करेंगे ये चीज और फिर आप ग्रेडियंट बूस्टिंग वगैरह लगाएंगे तो आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी आ जाएगी आमतौर पर, ठीक है, सही है। तो अब हम देखते हैं व्हाट डू यू मीन बाय द प्रिसीजन। अब जैसे इस केस में आई एम मोर इंटरेस्टेड इन द यस क्लास, कि मेरा जो नया बंदा है वो यस कब रिस्पॉन्ड करेगा। अब ये मेरा टेस्ट, दिस इज अ टेस्ट पर्सन, तो मेरा मॉडल कह रहा है कि ये यस रिस्पॉन्ड करेगा, हालांकि एक्चुअल क्या था कि ये नो रिस्पॉन्ड करेगा। तो आई एम मोर इंटरेस्टेड इन के मॉडल ने यस कब कहा है और एक्चुअल यस कब कब था, ये मुझे ये गेम खेलनी है असल में, ठीक है। तो एक चीज है, एक चीज है प्रिसीजन और एक चीज है रिकॉल, ठीक है। प्रिसीजन क्या चीज होती है, वो यूं जाती है लेफ्ट टू राइट। तो प्रिसीजन ऑफ द पॉजिटिव क्लास इज दिस बॉक्स जो मैंने बनाया है, प्रिसीजन ऑफ द नेगेटिव क्लास इज ये बॉक्स जो मैंने बनाया है। प्रिसीजन का मतलब क्या है, प्रिसीजन का मतलब ये है कि टोटल जितने यस मॉडल ने प्रिडिक्ट किए उसमें से एक्चुअली यस कितने थे, टोटल जितने यस मॉडल ने प्रिडिक्ट किए, इस केस में हमारे 6 प्रिडिक्ट किए क्योंकि ये यस की पूरी लाइन चल रही है, उसमें से एक्चुअली यस कितने थे, तो 3 एक्चुअली यस थे, सही है, और 3 जो है वो एक्चुअली नो थे। तो प्रिसीजन प्रिसीजन ऑफ द यस क्लास मेरी क्या हो गई, 3/6 इक्वल्स टू 50%, ठीक है जी भाई, सही है। अब ये मेरे लिए कोई इतनी अच्छी चीज नहीं है कि भाई मैं तो चाहता ये था कि मॉडल जितने भी यस प्रिडिक्ट करें वो सारे के सारे डेटा में भी यस हो, ये मेरी चाहत थी, ठीक है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। तो मेरी प्रिसीजन यानी प्रिसाइज मेरा मॉडल कितना है, सिर्फ 50% प्रिसाइज है कि वो यस प्रिडिक्ट तो कर रहा है लेकिन उसमें से सही वो सिर्फ 50% सही है। अच्छा, प्रिसीजन ऑफ द नेगेटिव क्लास क्या है जनाब जी भाई? सर 1/4, 25%। नहीं, प्रिसीजन ऑफ द नेगेटिव क्लास सर 75%। 3/4 = 75%, ठीक है। ये टोटल उसने 9 कितने प्रिडिक्ट किए, 4, उसमें से सही कितने थे, ट्रू नेगेटिव कितने थे, 9, वो 3 थे, तो सैटरडे तो 9 पता चला, 9 उसने ज्यादा अच्छा सीखा है और जो यस है वो उसमें वो प्रिसीजन उसकी कम है, इट्स नॉट दैट मच प्रिसाइज। तो आई एम नॉट रियली कंफर्टेबल विद दिस मॉडल राइट नाउ, आई वांट द प्रिसीजन ऑफ द यस क्लास टू बी एट लीस्ट 80%, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी चीज ये होती है रिकॉल। रिकॉल ये होता है कि प्रिसीजन क्या होती है कि मॉडल ने यस कितने टोटल प्रिडिक्ट किए थे उसमें से सही कितने हैं, मॉडल ने टोटल नो कितने प्रिडिक्ट किए थे उसमें से सही कितने हैं। रिकॉल क्या होता है कि डेटा के अंदर यस टोटल कितने थे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मेजर है, डेटा के अंदर यस टोटल कितने थे, 3+1 4 यस थे टोटल, उसमें से कितने सही प्रिडिक्ट किए गए। यही तो मेरी चाहत थी कि जितने डेटा में यस हैं वो सारे के सारे मेरे यस प्रिडिक्ट हो जाएं। तो प्रिसीजन जो है वो बेसिकली मॉडल की परफॉर्मेंस के हिसाब से है और रिकॉल जो है वो टारगेट की परफॉर्मेंस के हिसाब से है। तो रिकॉल बाजुकत मेरे लिए बहुत जरूरी होता है,
कि भाई तुमने कितना मेरा यस क्लास को रिकॉल किया है। तो यहाँ पे रिकॉल क्या हो गया भाई? जी भाई क्या 75% और ये मुझे थोड़ा सा सुकून हुआ। व्हाट अबाउट द रिकॉल ऑफ द नेगेटिव क्लास? 50% बिल्कुल सही कह रहे हैं। 3/6 इक्वल्स टू नाउ व्हाट डू यू से अबाउट द मॉडल? मॉडल के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? एक मिनट देखो चैट्स पे देख लेते हैं लोग क्या बातें कर रहे हैं। 71 How important is precision on no class in this fraud data के अंदर? Precision and recall are both important. Accuracy का formula मैं आपको बाद में बताता हूँ, ठीक है? अभी यहाँ पे इस model के बारे में क्या कहेंगे? अगर ये results हमारे पास आए हैं response model के, ये जो marketing का response model है, are you okay with this? वैसे by the way, marketing के model में मेरे लिए नो भी जरूरी है, वाई भी जरूरी है। वाई मेरे लिए थोड़ा सा ज्यादा जरूरी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि नो जरूरी नहीं है, ठीक है? तो वाई की खैर सिग्निफिकेंस फिर भी ज्यादा है नो नो के मुकाबले में, लेकिन फ्रॉड वाला मामला नहीं है कि नॉन फ्रॉड को तो बिल्कुल ही छोड़ दो, ऐसा मामला नहीं है। हम ये भी समझना चाहेंगे कि भाई नो कौन कौन लोग कहते हैं, किस किस्म के लोग नो कह रहे हैं, ये भी हम समझना चाहेंगे। तो फ्रॉड वाला मामला नहीं इसको समझें, बहरहाल फिर भी प्रोसीजर रिकॉल को अलग देखना जरूरी है। हाँ जी, आप इस मॉडल को इस्तेमाल करेंगे? जी भाई, अगर मेरे टेस्ट सेट पे ये परफॉर्मेंस आ रही है, आप इस्तेमाल करेंगे इसको? सर वेट किसका ज्यादा, हम लाइक प्रिसिजन का करेंगे या रिकॉल को ज्यादा वेटेज देंगे? आप बताएं ना मुझे, अगर आप ये मार्केटिंग रिस्पांस में आप बताएं कि किसको ज्यादा वेटेज देनी चाहिए। सर आई थिंक रिकॉल को ज्यादा वेटेज देना चाहिए। सर रिकॉल की ज्यादा इंपॉर्टेंस लगती है। रिकॉल की इंपॉर्टेंस है, उसके बाद फिर प्रिसिजन की इंपॉर्टेंस है। ये फिगर्स थोड़ी कम है, आमतौर पे इसको 80 85 तक हो तो हमें थोड़ा सा सुकून होता है, और इस तरह के छोटे से प्रॉब्लम में तो 80 85 या इवन 90 तक खींचना कोई इतना बड़ा मुश्किल होना नहीं चाहिए, इवन यूजिंग वेरी सिंपल एल्गोरिथम्स, क्योंकि डेटा भी इतना कॉम्प्लिकेटेड है नहीं। So therefore, I'm not satisfied with the performance of this model. So I will go back and tune the model again or do something else. Blah blah blah. Okay. अच्छा, अब sorry, I missed the point. कि precision ज़्यादा important है देखना या recall ज़्यादा important है? लेकिन ज़्यादा important recall है, उसके बाद second level के ऊपर precision important है। मैं दोनों को देखूँगा। Although recall 75% है, लेकिन typically I would want it to be more than 85% for such a simple data set. ठीक है, तो ये इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है फिलहाल, क्योंकि मैंने मॉडल की प्रॉपर ट्यूनिंग नहीं की थी। तो खैर मैंने आपको टॉय एग्जांपल बताई है, लेकिन मैं आपको जस्ट जनरेटिंग द थॉट प्रोसेस के मैंने मॉडल की ट्यूनिंग अच्छी नहीं की थी या कुछ और प्रॉब्लम था, ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है? अच्छा, अब इसके अंदर मैं एक और चीज आपको बता दूं कि इसको हम कहते हैं सेंसिटिविटी, जो पॉजिटिव क्लास का रिकॉल है उसको हम कहते हैं सेंसिटिविटी। उसका फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है, ए डिवाइडेड बाय ए प्लस सी, ठीक है? और जो नेगेटिव क्लास का रिकॉल है उसको मैं कहता हूं स्पेसिफिसिटी, और उसका फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया, डी डिवाइडेड बाय बी प्लस डी, ठीक है? सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी, ये इनकी डेफिनेशंस यहाँ पे लिखी हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हुई हैं। अब एक्यूरेसी अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो एक्यूरेसी, ये किसी का माइक ऑन है यार, हसन मैं आपको म्यूट कर देता हूँ, ठीक है? एक्यूरेसी इज बेसिकली द परफॉर्मेंस ऑफ बोथ द क्लासेस टुगेदर। तो ए ट्रू पॉजिटिव प्लस डी ट्रू नेगेटिव, ये मेरी मॉडल की ओवरऑल परफॉर्मेंस है। कितना तुमने यस को सही प्रिडिक्ट किया, कितना तुमने नो को सही प्रेडिक्ट किया, इसको मैंने ऐड कर दिया, डिवाइडेड बाय ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी, खत्म। इतनी सिंपल सी बात है। तो आप इस केस में एक्यूरेसी क्या होगी भाई? 3+3 डिवाइडेड बाय 3 3 3 1 10 इक्वल्स टू 60%। तो 60% एक्यूरेसी तो हम वैसे भी किसी हाल में भी कबूल नहीं कर सकते, तो बहुत ही कम है।
ठीक है, तो हमें तकरीबन 85 टू 90 की रेंज हमें कंफर्ट देगी, तो दिस इज शोइंग मी कि मॉडल की परफॉर्मेंस आपकी खराब है, सेंसिटिविटी भी इतनी अच्छी नहीं है, स्पेसिफिसिटी भी इतनी अच्छी नहीं है, दोनों क्लासेस का प्रिसीजन भी बहुत ज्यादा बम्बास्टिक नहीं है, तो मुझे मॉडल को दोबारा से ट्रेन करने की जरूरत है, मेरे मॉडल ने सही लर्न नहीं किया. Sir, would you say that accuracy is more important than either recall or precision? Okay, what I will say is ke depending on the problem at hand, sometimes accuracy is important, sometimes precision and recall for individual classes are important. Mera zati khayal ye hai ki aap sari cheeze dekhein. Because one of the class is going to be very important for you in every application. So, aap accuracy se dhoka kha jayenge. Ab dekhein, ye 60% mujhe ye to nahi bata raha na. कि ज्यादा बेहतर रिकॉल यस क्लास का है, कम इसका ये है, ज्यादा बेहतर प्रिसीजन नो क्लास की है, ये तो मुझे कुछ भी नहीं बता रहा है. ये 60% मुझे क्या बता रहा है, जो सिर्फ ओवरऑल बता रहा है कि ओवरऑल जो है ना आपकी परफॉर्मेंस को इतनी खास नहीं है, तो देयरफॉर हाई लेवल पे आप पहले एक्यूरेसी देख लें, हाई लेवल पे पहले एक्यूरेसी देख लें, उसके बाद लो लेवल के ऊपर आप जो है प्रिसीजन और रिकॉल देख लें, सेंसिटिविटी स्पेसिफिसिटी देख लें, दोनों चीजें आपको देखनी चाहिए. ठीक है जी, तो ये अच्छा जितनी क्लासें होंगी उतना ही यहाँ पे, अगर ये तीन क्लासें हो तो जैसे आप कहते हैं पॉजिटिव नेगेटिव और न्यूट्रल, तो न्यूट्रल का एक डब्बा यहाँ ऐड हो जाएगा, यहाँ भी दो वैल्यूज आ जाएंगी, और न्यूट्रल का एक डब्बा यहाँ भी ऐड हो जाएगा, वो यहाँ पे भी दो वैल्यूज आ जाएंगी, एक दो जो भी है, तो उसके बाद फिर सेंसिटिविटी वगैरह. तो लेकिन आमतौर पर मल्टी क्लास के अंदर जो है ना वो मुसीबत खड़ी हो जाती है, तो बेहतर यही है कि आप लोग अभी फिलहाल बाइनरी लेवल पे रहें, कुछ केसेस में अगर आपको मल्टी क्लास में जाना पड़े तो वो आपको फिर जाना पड़ेगा. अच्छा, अब दूसरा जो हमारा एक उससे रिलेटेड स्कोर है उसको हम कहते हैं F1 स्कोर. F1 स्कोर में हम ये करते हैं कि हम अपना काम आसान करने के लिए प्रिसीजन और रिकॉल का हार्मोनिक मीन दे देते हैं. हार्मोनिक मीन इज दिस वन, दिस इज हाउ यू टेक द हार्मोनिक मीन. एक एरिथमेटिक मीन होता है और एक हार्मोनिक मीन होता है. ठीक है, तो 2 into precision into recall divided by precision plus recall which is derived basically from this formula. So this is called F1 score. तो बाज लोग ये करते हैं कि instead of looking at precision and recall individually, वो precision recall के बजाय F1 score को देख लेते हैं. The F1 score is also a percentage जिसको आप 100 में से देख सकते हैं, तो वो आपके लिए आसानी होती है. लेकिन मेरी फिर भी राय यही है कि आप फिर भी सब कुछ देखें, एक्यूरेसी भी देखें, पी भी देखें, आर भी देखें और F1 भी देखें. ठीक है, अच्छा कुछ लोग इस पे इतराज करते हैं कि जी आपने हार्मोनिक मीन क्यों लिया है, आपने अरिथमेटिक मीन क्यों नहीं लिया. तो लेट्स से कि मेरी प्रिसीजन है, अच्छा ये याद रखिएगा कि F1 स्कोर हर एक क्लास का अलग निकलता है क्योंकि हर क्लास की अपनी प्रिसीजन और रिकॉल है. तो आई विल हैव 2 F1 स्कोर्स, 2 प्रिसीजन स्कोर्स एंड 2 रिकॉल स्कोर्स फॉर अ बाइनरी क्लास प्रॉब्लम. ठीक है, तो लेट्स से कि मेरा किसी क्लास में प्रिसीजन 0 आ रहा है और रिकॉल मेरा 1 आ रहा है, तो मैं अगर इसका अरिथमेटिक मीन लेता हूं तो F1 स्कोर आ जाएगा 0.5. हालांकि प्रिसीजन 0 का क्या मतलब है, व्हाट डू यू मीन बाय प्रिसीजन 0, कि एक क्लास को, इस क्लास को तो उसने प्रिडिक्ट किया ही नहीं है, इस क्लास का लेबल तो उसने प्रिडिक्ट किया ही नहीं है. That is what you mean by a precision zero. अगर yes class की precision zero होती, तो इसका मतलब ये था कि वो सारे के सारे false positive हैं. समझ में आ रही बात की? और recall one का क्या मतलब है? जी? तो मैं आपको यहाँ पे जरा करके दिखाता हूँ. Let me say precision zero. लेट्स से कि ये 0 है और ये 6 है और ये 3 है और ये 3 है. इसको भूल जाएं आप, ये मैं अभी इस पे नहीं जा रहा, मैं जस्ट लेट्स अज्यूम कि दिस इज इट. अब यस क्लास की प्रिसीजन क्या है? जीरो है. हाँ, यस क्लास की प्रिसीजन क्या है कि 0/6, तो 0. और रिकॉल मेरा यस क्लास का कितना है? 3/3 इज इक्वल टू 100%.
ठीक है। हसन बेटा आपका माइक। अच्छा अब ये आपको क्या बता रहा है, ये आपको फिगर क्या बता रही है, ये कि उस बंदे ने इस एल्गोरिथम ने यस को 6 दफा प्रेडिक्ट किया है लेकिन 6 की 6 दफा उसने गलत प्रेडिक्ट किया है, ठीक है। और यस जितनी दफा आ रहा है रिकॉल 100% है उसका, क्योंकि वो एक ही क्लास को बेसिकली प्रेडिक्ट कर रहा है, दूसरी क्लास को प्रेडिक्ट ही नहीं कर रहा। तो अगर मैं इस केस में एफ स्कोर लेता हूं, एग्जैक्टली यहां पे ये बात हो रही है, इस केस में एरिथमेटिक मीन अगर मैं लेता हूं तो क्या हो जाएगा, 0+1/2 ऐसे ही होगा ना, नहीं ये 2, हाँ एरिथमेटिक मीन में लेता हूं तो 0+1/2 हो जाएगा, ऐसे ही है ना। टोटल डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ इंस्टेंसेस, इसका एरिथमेटिक मीन क्या होगा, 0+1/2 खत्म, टोटल डिवाइडेड नंबर ऑफ इंस्टेंसेस ये आ जाएगा 0.5। हम इस बात को डिस्कस कर रहे हैं कि एरिथमेटिक मीन लेना बेहतर है या हार्मोनिक मीन लेना बेहतर है। एरिथमेटिक मीन इस तरह के सिनेरियो में मुझे बता रहा है कि आपका जनाब एफ स्कोर आ रहा है 0.5, 0.5 का तो मतलब ये है कि प्रिसीजन भी आधी है, रिकॉल भी आधा है, ऐसे यही मतलब है ना। 0.5 का मतलब तकरीबन ये बनेगा, यहाँ पे तो कहानी बिल्कुल उलट चल रही है, प्रिसीजन तो उसकी है ही नहीं भाई, उसने प्रिडिक्ट किया ही नहीं उस यस क्लास को। लेकिन जब मैं इसका हार्मोनिक मीन लूंगा तो हार्मोनिक मीन मेरा चुपके से आ जाएगा 0, क्योंकि 2 × 1 × 0 = 0, 0/1 = 0 तो इट्स इक्वल टू 0, तो हार्मोनिक मीन मेरा आ गया 0। तो ये एफ स्कोर मुझे बता रहा है भाई इंतहाई फजूल मॉडल है ये, तो उसने तो आपकी क्लास प्रेडिक्ट नहीं किया भाई। तो दिस इज द रीजन इस तरह के सिनेरियोस को कैटर करने के लिए वी टेक द हार्मोनिक मीन एंड नॉट द एरिथमेटिक मीन, क्योंकि इस पे शुरू में तराज किया गया था कि हार्मोनिक मीन आप क्यों ले रहे हैं, तो उसका जवाब ये है, सही है। अच्छा आज लोग ये कहते हैं कि भाई मैं प्रिसीजन को पसंद, क्योंकि ये बात बिल्कुल मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि कुछ लोगों के लिए प्रिसीजन ज्यादा जरूरी होती है रिकॉल से, तो इसकी एक एक्सटेंशन आती है, मुझे नहीं पता कि वो पाइथन में है या नहीं है, जो कि बीटा वैल्यू, इसको एफ बीटा कहा जाता है, एफ वन बीटा स्कोर आप इसको कह लें, वो प्रिसीजन को वेटेज ज्यादा कर देता है उसको, इट जस्ट एड्स, सॉरी हसन कोई मसला नहीं है, हाँ क्या कह रहे हैं, यहाँ पे उसने प्रिसीजन की वेटेज बढ़ा दी, तो ये मैं, मेरे पास ये फ्लेक्सिबिलिटी होती है, आई कैन ऑल्सो शिफ्ट दिस बीटा स्क्वायर टू हेयर, अगर मैं रिकॉल की वेटेज बढ़ाना चाहता हूँ तो ये मेरे पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है। डेटा साइंटिस्ट को कितना इस्तेमाल करते हैं मुझे इसका पता नहीं है, मैंने तो रिसर्च में नहीं देखा इसको होते हुए, अनलेस आपके पास बैकग्राउंड नॉलेज अगर पक्का है तो फिर तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और करना भी चाहिए, आप में से कोई बंदा इसको ट्राई करके देख ले, मुझे तो इसका इतना भी अंदाज़ मैंने कभी किया नहीं है, लेकिन दिस इज समथिंग जो कि आप कर सकते हैं। यू कैन राइट योर ओन फॉर्मूला व्हाई यू नीड टू यूज द पाइथन्स फॉर्मूला, ठीक है जी। अच्छा अब ये जुपिटर लैब मैंने बिल्कुल बच्चों वाली एक बनाई हुई है, मुझे बल्कि शर्म आ रही है लैब आपको दिखाते, तो ये मैंने प्रेडिक्टेड वैल्यूज खुद ही बना ली और मैंने कैरे बना लिया इसका एक्चुअल वैल्यूज का, और सिर्फ ये बताने के लिए कि एस के लर्न के अंदर मैट्रिक्स है तो डॉट कन्फ्यूजन मैट्रिक्स आप करेंगे, जस्ट गिव इट दिस एक्चुअल एंड प्रेडिक्टेड, और उसको बता दें कि मेरे ये दो लेबल्स हैं, तो वो ये कन्फ्यूजन मैट्रिक्स आपको ये पूरा प्रिंट करके दे देगा। सपोर्ट क्या होती है इसमें, नंबर ऑफ इंस्टेंसेस के हिसाब से होता है, बट ये आपको तीनों चीजें बता रहे हैं, ए क्लास की प्रिसीजन रिकॉल और रेफरेंस स्कोर, और बी क्लास का प्रिसीजन रिकॉल रेफरेंस स्कोर। एक और चीज होती है क्लासिफिकेशन रिपोर्ट, उसके अंदर आपको पहले एक्यूरेसी बता देता है वो, और फिर मैक्रो एवरेज और वेटेड एवरेज, तो ये मुझे अभी इसकी तफसील याद नहीं आ रही है, लेकिन बेसिकली मैंने तो आज तक जो देखा है वो एक्यूरेसी ही देखी है, तो इफ इट इज रिलेटेड टू प्रिसीजन एंड रिकॉल वो मुझे अभी फिलहाल माय माइंड इज नॉट वर्किंग टू एक्सप्लेन टू यू, वो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपको इसकी मैं आपको तफसील इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जरूर बता देंगे। लेट मी जस्ट राइट दैट डाउन। अच्छा दूसरा प्रिसीजन स्कोर आप अलग से भी प्रिंट कर सकते हैं, डॉट प्रिसीजन स्कोर से, बस आपको उसको ये एवरेज माइक्रो देना होता है,
कि आप वजह देख सकते हैं उसमें जो इसकी जो API है, डिसीजन रिकॉल अलग से भी प्रिंट करके देख सकते हैं और F1 स्कोर भी आप अलग से प्रिंट करके देख सकते हैं। उसके बाद आपको ये बताना है कि बाइनरी है और किस क्लास का आपको F1 स्कोर चाहिए, वो आपको यहाँ पे निकाल के दे देगा। F1 स्कोर 44% यहीं पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये चीजें आपकी इसमें आ जाती हैं। अच्छा, अब हमारे पास जो एल्गोरिथम है, जो सबसे सिंपल एल्गोरिथम है, वो है के नियरेस्ट नेबर एल्गोरिथम। और उसकी जो लॉजिक है वो मैं आपको फटाफट यहाँ बता देता हूँ ताकि हमारा टाइम ज़ाया ना हो। उसकी लॉजिक ये है कि आई वॉन्ट टू इट्स जस्ट लेट मी राइट डाउन द बेसिक्स फर्स्ट। बिल्कुल, के एन एन इज अ सुपरवाइज्ड लर्निंग algorithm used for both class C, let me just classification and regression, ठीक है। So it can be used for regression, it can be used for classification। और इसका तरीका क्या होता है कि you have to assume that I have this data set obviously here, अच्छा इसके अंदर मुझे कोई मैथमेटिकल मॉडल नहीं बनाना, ये भी बात आप याद रखें। आई डू नॉट बिल्ड एनी मैथमेटिकल मॉडल इन केएनएन। इसमें कोई मॉडलिंग नहीं है, ये सिंपल एक कंप्यूटेशन है, जस्ट अ कंप्यूटेशन, ठीक है। तो लेट्स अज्यूम दिस के मेरे पास ये कहानी है, तो आई हैव दिस right, so this is the label I have, और real time में मेरे पास ये मेरा training data है, तो training data को मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं plot कर लेता हूँ। तो plot करने का तरीका क्या है कि इसको मैं लिख देता हूं ताकि आप लोगों को एवरी रो इज अ कोऑर्डिनेट डी इज अ कोऑर्डिनेट सी इन पी डायमेंशंस where p equals to number of features or predictors, सही है। तो कहने का मकसद ये है भाईजान के ये पूरे का पूरा this is one coordinate, ये सारे columns हैं यहाँ पे, जाहिर सी बात है। तो I can envision कि अगर ये मेरे पास if I got p columns as the predictors, so there's a p dimensional scenario. So I can if I do like this, if I just plot this, so this is like this is the one row, right? So let's say I got two different classes. One is the green class, and the other class is oh my god, बहुत बड़ा green हो गया, तो this is the green class. And the other class is the orange class. So I'll just do that orange class. So I got three people from the orange class, right? And I got three people from the green class. मैंने इनको plot कर दिया, that's it. अब now मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। अब जो हमने pack learning की और VC dimension वगैरह की कहानी की थी, उससे मैंने आपको बताया था कि there is a concept of a hypothesis space. And I got to learn the boundaries, कि हर क्लास की बाउंड्री क्या है। अगर मैं अभी बाउंड्री प्लॉट करूं ग्रीन की, तो मैं कहूंगा ग्रीन की बाउंड्री ये जा रही है, कि इस लाइन से इधर सारा ग्रीन है और इस लाइन से सारा इधर जो है वो ऑरेंज है। मिसाल है, मतलब आई कैन हैव मोर पॉइंट्स ऑब्वियसली। अच्छा, अब मेरे पास एक नया इंस्टेंस आता है जो कि लेट्स से कि ऑब्वियसली पिंक है। अब ये बेचारा यहाँ पे खड़ा हुआ है,
अब इसको समझ नहीं आ रही कि मैं कौन सी क्लास से बिलोंग करता हूँ, मैंने रियल टाइम में टेस्टिंग करनी है, ठीक है, रियल टाइम में मैंने प्रेडिक्शन करनी है, तो मैं लेट्स से कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, तो मैं क्या करूंगा कि आई एम गोइंग टू फाइंड द डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम द के नियरेस्ट नेबर्स, नियरेस्ट में कैसे निकालूंगा, आई विल फाइंड द नियरेस्ट थ्रू अ डिस्टेंस फंक्शन, राइट, आई विल फाइंड द नियरेस्ट थ्रू अ डिस्टेंस फंक्शन। और जिन लोगों का पहले वास्ता पड़ चुका है क्लस्टर एनालिसिस से, उनको पता है कि डिस्टेंस फंक्शन बिल्कुल बच्चों वाली चीज होती है, कि दो रोज के दरमियान डिस्टेंस निकालने के लिए मेरे पास एक फॉर्मूला होता है, वो तीन चार हमारे स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज हैं, वो मैं आपको, मिनकोस्की डिस्टेंस है, मैनहट्टन डिस्टेंस है, कोसाइन सिमिलैरिटी है, और आपके पास एक और है, महल अनुपाय, सॉरी हैमिंग डिस्टेंस, हाँ हैमिंग भी है, मैनहट्टन भी है, यूक्लिडियन भी है, ब्ला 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 भी है, चेबीशेव भी है, तो वो अभी हम देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैंने कहा, सर द डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स और बिटवीन अ पॉइंट एंड अ लाइन, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स, टू रोज, बेसिकली जब भी हम क्लस्टरिंग की बात करेंगे या केएनएन की बात करेंगे, अब वी आर टॉकिंग अबाउट द डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स और टू रोज, लाइन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है इसके अंदर, ये तो मैंने आपको एक हाइपोथेटिकल बाउंड्री बना के दी है यहाँ पे, कि ये इस वक्त ये नजर आ रहा है, ठीक है, ओके सर। दो, अच्छा अब मैं देखूंगा कि इसके नियरेस्ट नेबर कौन से हैं, तो सबसे करीब पॉइंट के नियरेस्ट नेबर, लेट्स से कि के की वैल्यू मेरी 3 है, तो मैं कहता हूं कि जी सबसे नियरेस्ट तो मुझे ये लग रहा है, उसके बाद मुझे ये लग रहा है, उसके बाद मुझे ये लग रहा है, ठीक है। अब इसमें से तीनों में से मेजोरिटी वोटिंग करूंगा तो वो ऑरेंज आ जाएगी, तो लिहाजा मैं खामोशी से इस क्लास को मैं ऑरेंज का लेबल डाल देता, बस कहानी खत्म हो गई, हो गया क्लासिफाई, ठीक है। अच्छा, अब मेरे पास एक नया एल्गोरिथम आता है, लेट्स से कि वो पॉइंट आ गया यहाँ पे, अल्लाह आपका भला करे, इधर आ गया। अब मैं देखता हूँ कि क्या कहानी करनी है, अब मैं यहाँ पर आया तो मैं कहता हूँ अच्छा जी नियरेस्ट डिस्टेंस निकालो, ये नियरेस्ट अपेरेंटली ये है, फिर ये है, उसके बाद जो नियरेस्ट मुझे करीब सबसे करीब पड़ रहा है वो जनाब ये है, ठीक है। अब मैंने कहा यार ठीक है, तो मसला हल हो गया, अब इसको ऑरेंज कर दो, राइट, ऑरेंज कर दो। अच्छा, जब मैं इसको, अब देखना, अब जब मैं इसको ऑरेंज करूंगा तो अब क्या होगा भाई, अब ये बाउंड्री बदलेगी, अब ये बाउंड्री बदलेगी, और ये बाउंड्री क्या हो जाएगी, इस तरह हो जाएगी, राइट। तो जैसे जैसे आपके पास नए इंस्टेंसेस आते जाएंगे, आपकी बाउंड्री जो है वो चेंज होती चली जाएगी और मॉडल रन करता रहेगा, राइट, सही है? Yes, sir. जी सर। बहुत ही बच्चों वाला है और ये बहुत इफेक्टिव है, इसका प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि केएनएन जो है, प्रॉब्लम क्या है आप कह रहे थे, प्रॉब्लम क्या मतलब, कौन सा प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ये है कि जो मेरे पास नया डेटा आ रहा है ना, उसको मैंने क्लासिफाई करना है कि उसको मैंने ग्रीन में डालना है, ऑरेंज में डालना है, यही तो क्लासिफिकेशन होती है कि यस है या नो है, वो मैं डिस्टेंस फंक्शन की बेस पे निकाल रहा हूँ। एवरी टाइम आई गेट अ न्यू पॉइंट, लेट्स से माय न्यू पॉइंट कम्स हियर, यहाँ ये मेरा न्यू पॉइंट है, तो मैं उसके करीब के तीन नियरेस्ट नेबर देखूंगा, इस केस में ये और ये, तो इसको भी फिर मुझे जबरदस्ती ऑरेंज कलर असाइन करना पड़ेगा, और अगर मेरा नया पॉइंट इधर आ जाता है तो ये तो मेरे पास बड़ी जबरदस्त आइडियल एग्जांपल आ गई कि ये और क्या कहते हैं ये, अब इसके से मेजॉरिटी क्लास ग्रीन हो गई, तो मेजॉरिटी क्लास ग्रीन हो गई तो मैं इसको क्या दे दूंगा कि भाई कौन सा कलर दे दूंगा यहाँ पे, ग्रीन, बिल्कुल ये ग्रीन आ गया यहाँ पे, सही है। अच्छा, अब आपने मुझसे, आपको मुझसे सवाल पूछना चाहिए था कि सर अगर हम K4 रखें
दो ग्रीन हो दो ऑरेंज हो तो क्या करेंगे, तो उस केस में आप किसी क्लास में भी डाल दें फिर रैंडमली, वो आपकी अपनी मर्जी है। ठीक है जी, सर एक सवाल है। जी बोले। हेलो सर, हमने KNN मीन इंप्लीमेंटेशन करी थी अपनी MBA के सेगमेंट में ना, तो उसमें हमने कोई क्लासेस डिफाइन नहीं करी थी और उसके बावजूद उसने एक प्रेडिक्शन दे दी थी फॉर द वैल्यूज, तो ये अनसुपरवाइज्ड लर्निंग होगी इन केस में? इस केस में वैसे तो आप कह रहे हैं सुपरवाइज्ड लर्निंग है। देखिए सुपरवाइज ये इस वजह से है क्योंकि मेरे पास क्लास लेबल्स ट्रेनिंग डेटा के ऑलरेडी मौजूद हैं। मैं पहले ट्रेनिंग डेटा के लेबल्स को प्लॉट कर लेता हूँ, वो एल्गोरिथम खुद करेगा, किस तरह करता है वो उसकी अपनी मर्जी है। उसके बाद वो ये डिस्टेंस से निकाल लेता है कि मेरे करीब के तीन दोस्त कौन सी हैं, उसके हिसाब से वो सॉर्ट करके करता है। मैं एल्गोरिथम बताता हूँ आपको। ये जरा थोड़ा सा सिनेरियो देखिए, ये स्टैनफोर्ड वालों ने एक बनाया हुआ है, मैंने स्लाइड के आखिर में निकाल दिया हुआ है। या चले पहले हम स्लाइड देख लेते हैं, पहले वो खत्म कर लेते हैं। सो KNN का तरीका क्या होगा कि लोड द डेटा, के को पकड़ने कितना आएगा, के मेरा 3 है। फॉर ईच एग्जाम्पल इन द डेटा कैलकुलेट द डिस्टेंस बिटवीन द क्वेरी एग्जाम्पल एंड द करंट एग्जाम्पल। सर एक सेकंड सर रुकिएगा। ठीक है, वो हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। हाँ जी, तो कहाँ थे हम लोग यार, इधर या तो हाँ, फॉर ईच एग्जाम्पल इन डेटा, इसका मतलब है टेस्टिंग डेटा। मेरे नजरिए में तो इसका मतलब टेस्टिंग डेटा है, लेकिन आप ट्रेनिंग में भी कर सकते हैं। ट्रेनिंग और टेस्टिंग तो आपको करनी है, तो पहले आप ट्रेनिंग में कर लें इसको, ट्रेनिंग के थ्रू ट्रेन करवा लें, फिर टेस्टिंग में टेस्ट कर लें उसको। ठीक है, कैलकुलेट द डिस्टेंस बिटवीन द क्वेरी एग्जाम्पल जो अभी आपके पास है एंड द करंट एग्जाम्पल फ्रॉम द डेटा। तो डेटा में एक एग्जाम्पल मेरी करंट एग्जाम्पल होती है, दूसरी जो चीज है वो मेरी क्वेरी एग्जाम्पल हो जाती है। उनके दरमियान आप डिस्टेंस निकालें और उस डिस्टेंस को एक टेबल में डाल दें इंडेक्स के साथ कि ये किस क्वेरी एग्जाम्पल का डिस्टेंस मेरे करंट एग्जाम्पल के साथ है। फॉर एग्जाम्पल मैं पहली रो को अपनी करंट एग्जाम्पल ले लूंगा और बाकी सारी रोज को मैं अपनी क्वेरी एग्जाम्पल एक एक करके कंसिडर करूंगा। फिर मेरे पास एक पूरा टेबल बन के आ जाएगा कि इस क्वेरी एग्जाम्पल का डिस्टेंस करंट से इतना है, इसका इतना है, इसका इतना है, इसका इतना है, वो मैं डिस्टेंस से सॉर्ट करूंगा। जाहिर सी बात है डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर, ठीक है कि हाँ असेंडिंग ऑर्डर में कि सबसे कम डिस्टेंस एंड गोइंग ऑल द वे अप टू सबसे ज्यादा डिस्टेंस। ठीक है, तो इसको अगर मैं फटाफट आपको बताऊँ, टाइम भी कम रह गया हमारे पास, तो लेट्स सी के ये था मेरे पास और मेरे पास सिर्फ 3 रोज हैं। ठीक है, तो ये मेरी लेट से करंट एग्जाम्पल है, ये मेरी क्वेरी एग्जाम्पल है। तो जो टेबल बनेगा वो मेरे पास सिर्फ 2 रोज का बनेगा। तो क्वेरी एग्जाम्पल 1 का डिस्टेंस एक्स के साथ कितना है, लेट से 0.3 है, और क्वेरी एग्जाम्पल 2 का डिस्टेंस कितना है, वो लेट से 0.4 है। इसी तरह अगर और भी एग्जाम्पल्स होंगी तो ये सॉर्ट करते करते यहाँ पे, तो जो टॉप के होंगे ना वो मेरे नियरेस्ट नेबर्स होंगे, उसके अंदर से फिर मैं मेजोरिटी वोटिंग कर लूंगा। सही है जी, समझ में आ गई? ये उसको डाल सर, आप ये पॉइंट रिपीट कर सकते हैं सर? यार ये रिपीट तो कर सकते हैं, तो टाइम लग जाएगा थोड़ा सा अगर अगर मेरे पास ट्रेनिंग डेटा है, दिस इज माय करंट एग्जाम्पल, दिस इज माय क्वेरी एग्जाम्पल। ठीक है, तो हाँ, तो मैं क्या करूंगा कि मैं अपनी क्वेरी एग्जाम्पल 1 का डिस्टेंस निकालूंगा करंट एग्जाम्पल से, उसको टेबल में रिकॉर्ड कर दूंगा, 2 का निकालूंगा, 3 का निकालूंगा। लेट्स से कि मेरे पास 500 रोज हैं, तो बेसिकली Q499 तक, ध्यान रखिएगा मैं क्या बात कर रहा हूं, Q499
Q499 will be the last query example. Hello, Abhis. Sahi hai? Q499 will be the last training example, jo ke, sorry, test example. Kaun sa tha? Current example, query example. Ye baat samajh aa rahi hai na? Yes, sir. Maine pehli iteration mein pehli row ko current example liya, baaki 499 ko query example liya. इसके साथ क्या जनरेट हो जाएगा, मेरे पास एक टेबल आ जाएगा जिसमें 499 एंट्रीज होंगी डिस्टेंसेस की, कि इन 499 का कोई एग्जांपल से डिस्टेंस कितना है, उन डिस्टेंसेस को मैं सॉर्ट करूंगा असेंडिंग ऑर्डर में, तो ये 499 सॉर्टेड डिस्टेंसेस मेरे पास आ जाएंगे, उसमें से मैं टॉप थ्री उठा लूंगा जो कि मेरे टॉप थ्री नेबर्स होंगे जो इस के सबसे करीबी है, राइट, इसके सबसे करीबी जो है वो ये टॉप थ्री होंगे, और फिर इसके अंदर से मेजोरिटी वोटिंग करके मैं इसको लेबल असाइन कर दूंगा। बेसिकली यहाँ तो लेबल मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है, अब इसी हिसाब से मैंने एल्गोरिथम को ट्रेन करना है कि इस ट्रेनिंग डेटा पे मेरे एल्गोरिथम जो है वो सही बाउंड्रीज अपनी बना ले, सही है? ओके सर। अब पहली इटरेशन में जो पता चल गया कि सीई का कौन से तीन नियरेस्ट नेबर थे और मैंने इसको क्लासिफाई करवा दिया ट्रेनिंग फेज में, दूसरे आइट्रेशन में मेरा करंट एग्जाम्पल कौन सा बनेगा? जी दूसरे आइट्रेशन में करंट एग्जाम्पल कौन सी बनेगी, कौन बताएगा भाई? जी आयशा, क्या हो गया, सारे खामोश हैं भाई? नहीं अहमद रजा, ये अनसुपरवाइज्ड लर्निंग नहीं है, सुपरवाइज्ड है। जी भाई पहली आइट्रेशन में पहली रो मेरी करंट एग्जांपल थी, उसको क्लासिफाई करवाने के लिए ट्रेनिंग फेज में मैंने इन बाकी तमाम 499 रोज से इसका डिस्टेंस कैलकुलेट किया, टॉप थ्री नेबर्स उठा के इसके लेबल मैंने असाइन कर दिया, ये ट्रेनिंग हो रही है। सेकेंड रो 498, हाँ सेकेंड रो 499 क्योंकि इसमें ये भी शामिल होगा। ओके सर। हाँ लेकिन अब इसमें मैंने देखना ये है कि यार इसमें ट्रेनिंग की जरूरत है भी कि नहीं है, आप मुझे बताएं इस किस्म के एल्गोरिथम में ट्रेनिंग की जरूरत है? एल्गोरिथम तो पहले से ट्रेनिंग होगा ना, ट्रेनिंग की जरूरत है क्योंकि वो अगर वो यहाँ इन अगर टॉप थ्री के वो मेजॉरिटी वोटिंग के थ्रू वो चेक करेगा कि मेरा लेबल यही आ रहा है जो यहाँ पर है या नहीं है, ठीक है, अगर वो नहीं है तो फिर हम क्या करेंगे भाई, बता सकते हैं आप? मगर लेट्स सपोज इसका लेबल था ग्रीन और यहाँ पे टॉप थ्री के लेबल्स आ रहे हैं ऑरेंज ऑरेंज ग्रीन, तो मॉडल तो इसको ऑरेंज असाइन करने के चक्कर में एक्चुअली ग्रीन है, तो ये तो ट्रेनिंग खराब हो गई, तो मेरी ट्रेनिंग परफॉर्मेंस फिर कम हो जाएगी, और जब मेरी ट्रेनिंग एक्यूरेसी कम आएगी तो फिर मैं ट्रेनिंग एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए अपनी अप्रोच को चेंज करूंगा, के की वैल्यू को चेंज करूंगा, दूसरी चीजें चेंज करूंगा, तो यस इट डज मेक सेंस टू हैव अ ट्रेनिंग फेज, ठीक है भाई। वैसे भी मशीन लर्निंग में ट्रेनिंग फेज तो होते ही, मैं तो आप लोगों से पूछ रहा हूँ कि आप लोगों को समझ कितना अच्छा आया ये, अगर समझ में नहीं आ रहा तो भाई फिर फायदा कोई भी नहीं है, ये तो सबसे सिंपल एल्गोरिथम है। सर आ रहे समझ? आ रहे ना समझ? दैट्स गुड, दैट्स गुड। अब अगली इटरेशन में ये मेरी करंट एग्जाम्पल बन जाएगी, बाकी 499 रोज मेरी क्वेरी एग्जाम्पल बनेंगी, तीसरी इटरेशन में ये करंट एग्जाम्पल बनेगी, बाकी 499 रोज मेरी क्वेरी एग्जाम्पल बनेगी, इस तरह मैं पूरे डेटा सेट पे ब्राउज करके ट्रेनिंग अपनी कंप्लीट करा दूंगा, ट्रेनिंग एक्यूरेसी कम हुई तो मैं के की वैल्यू चेंज करूंगा या डिस्टेंस मेजर चेंज करूंगा या सैंपल चेंज करूंगा या फीचर सिलेक्शन चेंज करूंगा, जो भी मुझे करना है मैं करूंगा, जब तक मेरी ट्रेनिंग एक्यूरेसी 85-90 की रेंज तक में नहीं आ जाती, जब आ जाएगी मैं कहूंगा लॉग इट टेस्ट डेटा ले आओ, तो वो उस हिसाब से परफॉर्मेंस उसको अच्छी देनी चाहिए क्योंकि टेस्ट डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन वही होगी जो ट्रेनिंग की है, सही है ये आपका जनाब? दिस इज हाउ द एल्गोरिथम वर्क्स। और अब इसके बाद हम चलते हैं, तो वी हैव टू सिलेक्ट द के दैट्स राइट फॉर योर डेटा, वी रन द के एंड एल्गोरिथम सेवरल टाइम्स विद डिफरेंट वैल्यूज ऑफ के,
and choose the K that reduces the number of errors we encounter while maintaining the algorithm's ability to accurately make predictions. So, वही बात है जो मैंने आपको की है. अगर ट्रेनिंग की परफॉर्मेंस कम है तो इसका मतलब मेरी K की वैल्यू गड़बड़ा, तो K की वैल्यू को हमें आगे पीछे करके चेंज करके देखना पड़ता है. K अगर 1 होगा तो उसका कोई फायदा नहीं है. इसकी मिसाल आप इसको देखें कि लेट्स से कि मेरे पास ये रेड क्लास है और इसी के पास बेसिकली एक ऑरेंज क्लास है यहां पर, ठीक है. अब मेरे पास एक पॉइंट आया है पिंक, वो बिल्कुल इधर आया है, लेट्स से कि इस इधर आया बिल्कुल. अब अगर मैं के वन रखता हूं तो वो कहेगा भाई ये ले ले भाई, तो मैं कहूंगा हाँ यार इसको तो ऑरेंज कर दो. तो इस तरह वो बेसिकली अंडरफिटिंग वाली कहानी या ओवरफिटिंग वाली कहानी हो सकती है, ठीक है, कि ये आपने बिल्कुल अपने करीब देखा और आप निकल गए पतली गली से. हालांकि इसको लाजमी बात है कि इस पॉइंट को रेड लेबल मिलना चाहिए क्योंकि सबसे करीबी इसके रेड है. अच्छा, बाकी जो ऑरेंजेस हैं, लेट्स सपोज बाकी ऑरेंजेस वो सारे यहां पर है, ये बेचारा गलती से इधर मिसक्लासिफाई हो गया क्योंकि 100% क्लासिफिकेशन तो किसी एल्गोरिथम की हो नहीं सकती, तो बाकी सारे यहां पर हैं और वो गलती से पिंक को हमने ऑरेंज कर दिया क्योंकि वो हम ज्यादा दूर देख नहीं रहे. तो के को हम बहुत ज्यादा कम भी नहीं रख सकते. अगर के को बहुत ज्यादा रखेंगे तो बहुत ज्यादा जनरलाइजेशन वो करेगा, तो इवेंचुअली वी विल बिगिन टू विटनेस एन इंक्रीजिंग नंबर ऑफ एरर्स. इट इज एट दिस पॉइंट दैट वी नो वी हैव पुश्ड द वैल्यू ऑफ के टू फार. तो आमतौर पर आप कह लें के टू से शुरू करके फाइव तक आप देखते हैं, बस यही तरतीब है हमारी. और जो क्लस्टर आप अनसुपरवाइज्ड लर्निंग में क्लस्टर एनालिसिस करते हैं उसमें भी 2 से 5 चीजें ऐसी हैं जो कि हम मैनेज कर सकते हैं, उसके बाद तो क्लस्टर्स हमसे मैनेज भी नहीं होते बिजनेस लेवल के ऊपर. ना हम उसको समझ सकते हैं, ना हम उसको संभाल सकते हैं, ठीक है. तो इसके एडवांटेजेस क्या हैं? ये सिंपल है, इम्प्लीमेंटेशन इसकी बहुत आसान है, मॉडल बिल्ड करने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ आपने कुछ अजम्पशंस लेनी है और डिस्टेंसेस निकालने हैं. एल्गोरिथम बहुत वर्सेटाइल है. अच्छा, रिग्रेशन के केस में क्या करेंगे? अगर ये 3 के नियरेस्ट नेबर्स हैं और ये आपका दूसरा वाला पॉइंट है, तो रिग्रेशन में तो मेरे पास क्लास लेबल तो नहीं है, मेरे पास तो नंबर्स हैं. तो रिग्रेशन की केस में मैं 3 नियरेस्ट नेबर्स का क्या ले लूंगा भाई? मीन. मीन ले लेंगे, बिल्कुल सही कहा, एवरेज ले लेंगे, और आप चाहें तो आप मीडियन भी ले सकते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला. अच्छा, एल्गोरिथम गेट्स लोअर एज द नंबर ऑफ एग्जांपल्स एंड द प्रेडिक्टर्स इंक्रीज. ये प्रॉब्लम है TNN का. अगर आप 1 लाख 2 लाख 3 लाख 10 लाख रोज लाएंगे और आप जो है ना वो 35-40 प्रेडिक्टर्स लेकर आएंगे, तो भाई ये एल्गोरिथम आपका ज्यादा देर नहीं चल सकेगा, बहुत स्लो हो जाएगा. लेकिन है बड़े काम की चीज. फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं रिकमेंडर सिस्टम्स की बात करूं, तो रिकमेंडर सिस्टम में मुझे निकालना है कि जो बंदा इस वक्त ब्राउज कर रहा है किताब, उससे सिमिलर किताबें कौन सी हैं. तो मैं 3 नियरेस्ट सिमिलर किताबें निकाल के उसको वही किताब रिकमेंड कर दूंगा. तो मैं KNN की अप्रोच किसी और वर्सेटाइल एल्गोरिथम में डाल सकता हूं ताकि मैं ई कॉमर्स में अपने यूजर्स को रन टाइम में चीजें प्रिडिक्ट कर सकूं. अच्छा, बस ये आखिरी 1-2 स्लाइडें रह गई, इसको हम देख लेते हैं कि इसमें अब डिस्टेंसेज निकालने के लिए, बस मैं आपको बता दूं कि डिस्टेंसेज कितना निकाले जाते हैं. तो आई एम एज्यूमिंग के एवरी रो ऑफ द डेटा सेट इज अ वेक्टर, एवरी रो ऑफ द डेटा सेट इज अ वेक्टर, और वेक्टर का आपको पता है इट हैज अ मैग्नीट्यूड एज वेल एज अ डायरेक्शन, ठीक है. तो वेक्टर के मैग्नीट्यूड को हम नॉर्म कहते हैं, और उसके कवानीन ये हैं कि अगर 0 वेक्टर है तो उसकी 0 लेंथ या 0 नॉर्म होगा. अगर मैं वेक्टर को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करता हूं तो उसकी डायरेक्शन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. और अगर डिस्टेंस जो है ना वो 2 पॉइंट्स के दरमियान डिस्टेंस कैलकुलेट होता है तो वो एक स्ट्रेट लाइन होगी, ठीक है. तो जैसे अगर मैंने इन दोनों पॉइंट्स के दरमियान डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो आई कैन रिप्रेजेंट दैट थ्रू अ स्ट्रेट लाइन. ये आपकी ट्राइंगल इनइक्वालिटी बन जाएगी जिसको पाइथागोरस थ्योरम हम लगाते हैं. तो ये सारी चीजें वेक्टर्स के ऊपर अप्लाई होती हैं नॉर्म के, ठीक है. और हम इसका कॉन्सेप्ट इस्तेमाल किस तरह करते हैं? तो बेसिकली जो अभी नसीर साहब बात कर रहे थे कि जो जनरल डिस्टेंस है वो मिनकाउस्की है, दिस इज द मिनकाउस्की डिस्टेंस जो कि जनरल है. अगर पी की वैल्यू 1 हो उसको हम मैनहट्टन कहते हैं, जिसको हम L1 भी कहते हैं. अगर पी की वैल्यू 2 हो उसको हम यूक्लिडियन कहते हैं, जिसको हम L2 भी कहते हैं. अगर पी की वैल्यू इन्फिनिटी हो उसको हम चेबीशेव कहते हैं. मैनहट्टन डिस्टेंस को टैक्सी कैब और सिटी ब्लॉक भी कहा जाता है.
ठीक है, तो ये दो मेजर्स L1 L2 हम ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। हम कोसाइन सिमिलैरिटी भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें बेसिकली मुझे ज्यादा ओरिएंटेशन यानी डायरेक्शन से गर्ज होता है, मैग्नीट्यूड से कम गर्ज होता है। अगर मेरी कोसाइन सिमिलैरिटी का आंसर 1 के करीब है तो इसका मतलब यह है कि वो दोनों रोज आपस में सिमिलर हैं। अगर 0 के करीब है इसका मतलब यह है कि वो दोनों की सिमिलैरिटी कुछ 50-50 है, बहुत ज्यादा नहीं है। अगर -1 के करीब वैल्यू आती है इस मेजर की तो इसका मतलब यह है कि वो दोनों वेक्टर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं और उनकी आपस में कोई सिमिलैरिटी नहीं है। इसमें वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, इसमें वो ऑर्थोगोनल जा रहे हैं, इसमें वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। दैट इज द कोसाइन मेजर। और आखिरी जो मेजर है वो सबसे ज्यादा रोबस्ट है, दैट इज द महालानोबिस। महालानोबिस जो है ना वो ये इन्विजन करता है कि आपका जो डेटा पॉइंट है वो एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से कितना स्टैंडर्ड डेविएशन दूर है। तो मेरे पास एक स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन है नॉर्मल, जिसमें मेरे पास स्टैंडर्ड डेविएशन एस है और मीन उसका म्यू है, और मैं उसकी बेसिकली डिस्टेंस निकाल रहा हूँ कि जो मेरा नॉर्म है, मेरा वेक्टर जो है वो बेसिकली इस डिस्ट्रीब्यूशन से कितना दूर है थ्रू दिस महालानोबिस फॉर्मूला। तो दिस कुड बी अ गुड मेजर, आई डोंट नो, मैंने इसको बहुत ज्यादा ट्राई करके देखा तो नहीं है। तो ये चार चीजें हैं जो कि हम ज्यादा जो है वो करते हैं। दिस सीम्स टू बी मोर रोबस्ट, अगर मुझे यकीन है कि जो मेरे कॉलम्स हैं वो सारे नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, तो आई कैन अज्यूम कि दिस इज ट्रू, तो मैं महालानोबिस कर सकता हूं। ये मेरी चार मेन डिस्टेंस फंक्शंस हैं जो कि मैं इस्तेमाल करता हूं। ठीक है जी। सर व्हाट इज टी इन द लास्ट फार्मूला? ट्रांसपोज, वेक्टर्स का ट्रांसपोज ले लिया जाता है ना अक्सर, उसको थोड़ा सा मल्टीप्लीकेशन के लिए, यानी कॉलम को रो बना दिया, कॉलम वाइज था उसको रो वाइज डाल दिया, रो वाइज को कॉलम वाइज डाल दिया, दैट्स कॉल्ड अ ट्रांसपोज। ओके सर। और ये उसकी इनवर्स स्टैंडर्ड डेविएशन है, स्टैंडर्ड डेविएशन का मैंने इनवर्स ले लिया है। अब इसकी अभी मजीद हम तफसील में जा नहीं सकते, जस्ट नीड टू रिमेम्बर। अब मैं आपको बस आखिर में वो दिखा देता हूँ जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। ये हमारा प्ले ग्राउंड है जो कि स्टैनफोर्ड वालों ने बनाया है। तो यहाँ पर आप देखें कि ये L1 और L2 डिस्टेंसेज हैं, तो मैं L2 लेता हूँ क्योंकि वो ज्यादा रोबस्ट है। ठीक है, नंबर ऑफ क्लासेस मैं फिलहाल 2 कर देता हूँ, राइट। और जो मेरे पास नंबर ऑफ पॉइंट्स मैं मैक्सिमम कर देता हूँ जो 60 है, राइट। और ये देखें, जब मैं 60 पॉइंट्स के ऊपर 1 नेबर करता हूँ तो आप देखेंगे कितनी जो चीजें हैं वो मिसक्लासिफाई होने का चांस होता है। ठीक है, ये बेसिकली रीजन बता रहा है कि रेड का रीजन क्या है और वो रीजन क्या है। अब आप देख रहे हैं कि ये कोशिश तो ये कर रहा है कि बिल्कुल सब सेट रहे, क्योंकि 1 है तो वो इसको इस तरह से डील करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो मतलब इस तरह की बाउंड्री को बनाना वो बड़ा यू कांट हैव अ रीजन लाइक दैट, राइट। अगर मैं कोई नया पॉइंट लेकर आता हूँ तो ये देखें क्या कर रहा है। ठीक है, तो इट्स एबल टू, और अगर ब्लू को मैं इसके करीब लाऊं तो ये मतलब इट्स नॉट गिविंग मी व्हाट आई वांट टू सी। तो अगर मैं नंबर ऑफ नेबर्स इंक्रीज कर दूं, अब आप ये देख रहे हैं कि वो इट इज एबल टू डिस्टिंग्विश डिफरेंट रीजंस ऑफ ब्लू एंड रेड मोर सिग्निफिकेंटली, बट सम ऑफ देम आर स्टिल इन व्हाइट रीजन, यानी वो उसको क्लासिफाई नहीं कर पा रहा कि मैं इसको कहाँ डालूं। अब देखें, वो उसको रेड में डाल दिया, देखा आपने, जब मैंने 2 के करीब किया उसको, अब उसने उसको रेड में डाल दिया। अगर मैं 3 करूं तो अब इसको थोड़ा सा मजीद उसने बेहतर किया है। आप इसको यहां ड्रैग करें, ये देखें रेड के रीजन को मुझे करने में ज्यादा आसानी होगी। अब ये मिस क्लासिफिकेशन तो हो ही हुई है यहाँ पे, लेट मी जस्ट ड्रैग देम हियर। हाँ, तो इफ आई ब्रिंग इन सम ब्लू पॉइंट्स हियर, अब आप देखें कि वो, ये देखा आपने, जब तक मैंने एक मिसक्लासिफिकेशन वो बर्दाश्त कर रहा था, लेकिन जब मैं 2 लेकर आया, अब यहाँ पे डेंसिटी बढ़ना शुरू हो गई। अब उसने ना ब्लू रीजन को बताने शुरू कर दिया कि ब्लू के रीजन बनना शुरू, देख रहे हैं आप, डिड यू सी दैट। जब मैं कि यहाँ लेकर गया हूं तो उसने कहा ये ठीक है, अब जब मैं दूसरा लेकर जाऊंगा तो अब उसने पता ये रेड के रीजन का कंसंट्रेशन शुरू हो रही है, तो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। तो 3 नेबर्स रखने का ये फायदा होगा, सही जी। अब अगर मैं इस मिसाल पे 4 नेबर्स कर दूं, अब आप देखें कि किस तरह से वो बाउंड्रीज बना रहा है। 5 कर दूं, 6 नेबर्स कर दूं,
अब यहाँ पे देखें गड़बड़ होना शुरू हो गई, जो यहाँ क्लासिफिकेशन थी अब डेंसिटी डेंस रीजन से उसने दूर जाना शुरू कर दिया, राइट। तो ये ज्यादा नेबर्स भी कर, देखें पांच तक जो है ना वो मेरे पास मामला जरा सही जा रहा है, दो तक भी मेरे पास मामला थोड़ा सही आ रहा है, दो से पांच जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। अच्छा, अगर मैं नंबर ऑफ क्लासेस इंक्रीज कर दूं तो ये तीन क्लासे हैं और नंबर ऑफ नेबर्स में अगर तीन करता हूं, अच्छा अब अगर मैं ये चीज यहां ड्रैग करता हूं वो मिसक्लासिफाई करेगा, आप देखें जैसे ही आपने ड्रैग किया उसने चेंज करना शुरू कर दिया, ये यहाँ पे मिसक्लासिफाइड ही रहेगा, आप देखें यहाँ पे ये रेड का रीजन आना शुरू हो गया। तो मतलब रीजन की केस में फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज्यादा है इसके अंदर ना, कि जरूरी नहीं कि वो एक ही लाइन के थ्रू क्रॉस करे, वो नॉन लीनियर बाउंड्रीज बना रहा है बेसिकली, और आप अगर दो तीन पॉइंट्स कहीं शामिल करेंगे तो वहां पे वो बाउंड्री के बनाना शुरू कर देगा। आप सही है, समझ में आ गई बात की? अब आप इससे यू कैन जस्ट प्ले अराउंड विद दिस, आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर। इसका मैंने हैंड्स ऑन अभी अपलोड नहीं किया, मैं उसमें फ्रेंकली मेरी तबीयत खराब थी वरना मैं प्रॉब्ली कर देता वो, लेकिन मैं आपको इंशाल्लाह एक दो दिन में वो अपलोड कर दूंगा, तो आप उसको ट्राई आउट कर लीजिएगा। स्ट्रेटजी हमने ये बना ली जी, इसका लिंक शेयर कर देंगे आप? नहीं, वो तो मैं जाहिर सी बात है आपको मैसेज करूंगा ग्रुप के ऊपर ना। उसकी हमने स्ट्रेटजी ये बनानी है कि मैं आप तीन डेटा सेट लूंगा जो कि इंडस्ट्रियल डेटा सेट्स की रिप्रेजेंटेशन होगी, और हम हर एल्गोरिथम को उन तीनों पे गुजारेंगे इंशाल्लाह, ताकि आपको ये कंपैरिजन भी हमारा हो जाए कि किस तरह हो रहा है क्या हो रहा है। और एक चीज मैंने आप लोगों को बतानी थी कि प्लीज अपने प्रोजेक्ट्स जो है ना वो आप ढूंढना शुरू कर दें, जो लोग इंडस्ट्री के अंदर हैं वो इंडस्ट्री के प्रोजेक्ट्स अपने डेटा सेट अगर लेके आते हैं मुझसे आप डिस्कस करना शुरू कर दें इंशाल्लाह। अगले मंडे को तो मैं क्लास लूंगा, आज आई डोंट नो, मैं अभी बोल तो रहा हूँ लेकिन अभी बोलते बोलते कुछ तबीयत थोड़ी आई थिंक मैं कर रहा हूँ अभी, इसलिए दैट्स व्हाई कुड नॉट टेक द क्लास। तो अगले क्लास में मैं होऊंगा इंशाल्लाह, तो आप मुझसे डिस्कस करें आपके जो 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 बंदा इंडस्ट्री से डेटा सेट ला सकता है प्लीज आप इंडस्ट्री से ले आए, लेकिन जस्ट स्टार्ट थिंकिंग अबाउट योर प्रोजेक्ट्स में, बहुत ज्यादा काम आपको करना होगा प्रोजेक्ट में, और डेटा सेट सिंपल सा नहीं हो, जरा कॉम्प्लिकेटेड डेटा सेट होना चाहिए, सही है। तो वो जो मैंने एक्सेल फाइल आप लोगों से शेयर की थी उसमें अपना प्रोजेक्ट दो तीन स्टूडेंट्स ने डाले हैं लेकिन बाकी सब ने नहीं डाले, तो उसके बारे में प्लीज थोड़ा सा सीरियस हो जाए, ठीक है सर। वो आपने अभी रिकमेंडेशन सिस्टम की एग्जांपल दी थी केएनएन के लिए, तो अब उसके अंदर हम अपने डेटा को वेक्टर्स में कैसे ट्रांसफॉर्म करते हैं? रिकमेंडर सिस्टम में एक्चुअली होता ही है कि जो आपका जो प्रोडक्ट होता है ना, प्रोडक्ट की जो डिस्क्रिप्शन होती है दैट इज अ वेक्टर, के प्रोडक्ट में ये साइज है, ये वेट है, ये कलर है, ये है, ये है, ये दिस इज अ वेक्टर, और इसी तरह दूसरे प्रोडक्ट भी सारे वेक्टर की फॉर्म में होते हैं। तो मुझे करना यह है कि रियल टाइम में अगर यूजर ये वाला प्रोडक्ट देख रहा है तो मुझे उसके रियल टाइम में तीन क्लोजेस्ट के नियरेस्ट नेबर निकालने हैं, और उसकी बेस पे मैंने फिर यूजर को दिखा देना है कि ये भी देख लो। तो ये जो अमेजोन वगैरह करते हैं ना, दोज हू बॉट दिस ऑल्सो बॉट दिस, वो आई डोंट नो कि वो केएनएन कितना इस्तेमाल करें, लेकिन टोटली केएनएन हम इस सिनेरियो में इसलिए इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ही वो है स्लो एल्गोरिथम है, तो मे बी वो कोई प्री ट्रेंड केएनएन यूज कर रहे हैं, मुझे ये नहीं पता वो प्री ट्रेंड केएनएन यूज हो सकता है कर रहे हैं, हमें एग्जैक्टली तो नहीं पता वो क्या कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रहा था कि रिकमेंडेड सिस्टम इज समथिंग जो कि आप इस तरह की एप्लीकेशन में बहुत अच्छा इसका बैठ सकता है काम। ठीक चले फिर, ठीक है, ओके, मैं वीडियो अपलोड कर देता हूँ इंशाल्लाह। एक्सक्यूज मी सर, जी सर, जो हमने आज एल्गोरिथम किया ये केएनएन का, सर इसके पास आपके पास भी सैंपल नोटबुक होगी जिस पे हम जिस तरह आप? हाँ, मैंने यही कहा है ना कि मैं अभी आपको अपलोड कर दूंगा एक दो दिनों में। सही है, ठीक है, थैंक यू सर। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा उसमें रिकमेंडेड सिस्टम की भी सैंपल डाल दूं एक। सही है, ठीक है, सही, थैंक यू सर, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़ सर।